हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है त्रिपाण स्टडी सेंटर में। आज जो हम करने जा रहे हैं कक्षा 11वीं जो है इतिहास का चैप्टर यानी हिस्ट्री का चैप्टर, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। ये एनसीईआरटी पे आधारित रहेगा, सीबीएसई के बच्चों के लिए है। इसमें जो है हम हर एक क्वेश्चन को एनालाइज करेंगे, समझेंगे, विचारेंगे और हर एक पहलू पर जो है विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन आज क्या है। Today we have discussion most important chapter here on empire across the three continents. There is a most important chapter. There is a question arrive here. Explain the feature of Roman society and economics which made it look quite modern. You know that there is a most important question here. You understand the question? Feature of Roman society and economy which made its look quite modern. This is a clear questions. Basic features of Roman society are here. So the most important point, there was a spirit, the prevalence of the nuclear family. There is a provision here, nuclear family. Adult sons did not be a live with their families, and it was exceptional for the adult brothers to share a common household. One and the other hand, slaves were included in a family. This is important. On the other hand, the slaves were included in the family. The typically from the marriage was one where two wife did not be transferred to her husband as authority, but returned to fully right in the property of her father as a family. Know that the future of modern society is the most important. The marriages were generally arranged, and there is no doubt that a woman there is often subject to dominance by their husband. You know that this is the most important for Roman societies here. The dominance by their husband. And divorce was relatively easy. You know that divorce was relatively very easy. There is the most important for here Roman society. And the next year, basic features of economics. This is important. The empire had a substantial economical infrastructure of horrors as a mine, quarries and brickyards and oil labs, oil factories, etc. Wheat, vines and the oil leaves as oil were traded and consumed in the large quantity, and there is a come mainly from Spain, the Gallics, provenance of Egypt, North Africa and to be a lesser extent Italy. This is the most important here, feature of economics. And liquid like a wind and the oil, leaves oil, where is it transported in the container, is called the amphora. And the Spaniard is a producer, succeed in the capturing is a market for oil leaves oil from the Italian counterparts. This is important. And there was a desified took application of water power around the Mediterranean as well as advance in the water power. A millions of technology, the use of the hydraulics mining techniques in the Spanish as gold and silver mine. There's the most important economics here. The strength of the well-organized commercially and banking network and the widespread use of money are all the indications of Roman colonies. This is important. यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है चैप्टर काफ़ी महत्वपूर्ण है। तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, कक्षा 11th की हिस्ट्री के अंतर्गत बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण ये क्वेश्चन है। ठीक है, रोमन साम्राज्य और अर्थव्यवस्था के उन विशेषताओं की व्याख्या करें जिनके कारण यह काफ़ी आधुनिकता दिखाई देती है। यानी रोमन साम्राज्य और अर्थव्यवस्था को हमने यहाँ पर इनकी विशेषताओं को बताना है जो इनको मॉडलाइज कर रहे हैं। यानी देखा जाए तो रोमन साम्राज्य बहुत पुराना साम्राज्य है, बहुत पुराना ये जो है काल थी, लेकिन फिर भी इनकी टेक्निक, इनके रूल रेगुलेशन कहते आधुनिक युग को भी फेल कर रहे थे। तो इसी बात पे हमने यहाँ पर प्रकाश डालने हैं कि उनकी जो है साम्राज्य समाज कैसे थे और इनका अर्थव्यवस्था कैसा था, किस कारण से इनको जो है काफ़ी आधुनिक बात बताई गई। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। मैं बार बार क्वेश्चन इसलिए समझाता हूँ आपको, कारण क्या है, आपको आंसर पता होता है बट आपको क्वेश्चन ही नहीं आपको पता नहीं होता, इसलिए क्वेश्चनों पर जो है विशेष ध्यान देने की आवश्यकता है। तो यहाँ पर साफ है कि रोमन साम्राज्य समाज और अर्थव्यवस्था की उन विशेषताओं को व्याख्या करना है जो आधुनिक
की तरह दिखते थे। तो यहाँ साफ हो गया है कि रोमन साम्राज्य की बुनियादी विशेषता कुछ इस प्रकार की थी जो वहाँ के रोमन साम्राज्य में देखने को मिला। कहते हैं एकल परिवार का व्यापक प्रचलन था, वहाँ पर एकल परिवार ही थी, संयुक्त परिवार यहाँ पर बहुत ही कम देखने को मिला और मिला भी नहीं। कहते हैं एकल परिवार जो है व्यापक प्रचलन था, व्यास बेटे अपने परिवार के साथ नहीं रहते थे, जो व्यास को जाते थे और पुत्र होते थे वो अपने परिवार के साथ कभी नहीं रहते थे और वे व्यास भाइयों के लिए एक साझा घर साझा करना असाधारण था। दूसरी ओर दासों को परिवार में शामिल किया गया था, यानी दास प्रथा यहाँ पर भी प्रचलित थी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी इस समय के दौरान रोमन साम्राज्य में कि दास प्रथा थी और जो व्यास बेटे होते थे वो अलग रहते थे और व्यास भाइयों को आपस में जो है घर साझा करना पड़ता था, जो कि असाधारण बात थी। विवाह का विशिष्ट रूप वह था कि जहाँ पत्नी अपने पति के अधिकारों का हस्तासीन नहीं करती है लेकिन अपने पिता के परिवार के संपत्ति पुण्य अधिकार बरकरार रखती थी। समझ गए आप कि पत्नी जो है अपने पति का संपत्ति का अधिकारी नहीं होता था लेकिन अपने पिता का संपूर्ण जो है संपत्ति पर पुण्य अधिकार था। तो ये उल्टा प्रोसेसिंग थी, यहाँ पर लड़कियों को अपने माता पिता के संपत्ति पे संपूर्ण अधिकार था लेकिन पति के संपत्ति पे कोई अधिकार नहीं था। ये थोड़ा सा रोमन साम्राज्य में थोड़ा डिफरेंट हमें देखने को मिल रहा है। आगे देखिए तो कहते हैं शादी आम तौर पर जो है व्यवस्थित होती थी। शादी भी जैसे आज के समय में व्यवस्थित होती है उस समय भी शादी जो था व्यवस्थित थी और इसमें कोई संदेह नहीं कि महिलाएं अक्सर अपने पतियों के प्रभुता के अधीन होती थी। जैसे आज के भी समय हैं कि आज भी जो देखा जाए तो पुरुषों के अधीन जो स्त्रियों को रखा गया है जो सही नहीं रहता है। यानी शादी आम तौर पर व्यवस्थित रहती थी और इसमें कोई संदेह नहीं कि महिला अक्सर अपने पति के प्रभुता के अधीन रहता था। और देखा जाए तो एक महत्वपूर्ण और बात थी इसमें कि तलाक अपेक्षाकृत आसान था, यानी तलाक लेना इस समय काल में बहुत ही आसान था और बहुत ही जो है सरल तरीका था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर बात जो आया है रोमन साम्राज्य की बुनियादी विशेषताओं के अंतर्गत। आगे हम देखते हैं इसके अर्थव्यवस्था किस प्रकार की थी, चलिए देखते हैं। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आगे आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है अर्थव्यवस्था की बुनियादी विशेषताएँ। देखा जाए तो समाज में बंदरगाहें, खदानों और खदानों ईंट भट्टों और जैतून के तेलों के कारखाने आदि का यहाँ पर्याप्त आर्थिक बुनियादी ढांचा था। यानी जैतून का तेल देखा जाए और ये लेप्स बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण था और कहते हैं गेहूँ शराब और जैतून का तेल व्यापार इस समय की जाती थी और बड़ी मात्रा में भोग भी किया जाता था और वे मुख्य रूप से स्पेन गैलिक्स प्रांतों और मिस्र उत्तर से आते थे और अफ्रीका कुछ हद तक इटली थी। यानी देखा जाए अफ्रीका को हद जो इटली से भी ये चीज़ आते थी और सबसे अधिक जो यहाँ पर है जैतून के तेल का उपयोग की जाते थे। तो देखा जाए तो यहाँ अर्थव्यवस्था काफ़ी महत्वपूर्ण थी, यहाँ पर शराब जैतून के तेल गेहूँ का व्यापार हमें देखने को मिला है और ये स्पेन गॉलिक प्रांत और मिस्र और अफ्रीका कुछ हद तक इन्हीं इटली देशों में जो है इसका व्यापार बखूबी चलती थी। बाइनर जैतून के तेल जैसे तरल पदार्थों को एम्फोरा नामक कंटेनरों में ले जाया जाता था, यानी जो जैतून के तेल वाइन जो ले जाया जाता था वो एम्फोरा नामक कंटेनर में भर के ले जाया जाता था और स्पेनिश उत्पादक अपने इतावली कक्षाओं में जैतून के तेल को बाजार पर कब्जा करने में सफल भी रहे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि स्पेनिश जो है उत्पादक अपने इतालवी समकक्षाओं में जैतून के तेल को बाजार पर कब्जा करने में काफ़ी सफल रहे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर बताई गई है। भूमध्य अगर देखें भूमध्य सागर के आसपास तो जल शक्ति का विविध अनुपयोग हुआ, यानी इस समय विद्युत शक्ति का भी अनुपयोग हुआ और साथ ही जल संचलित जो है मिलिंग प्रौद्योगिकी में प्रगति हुई। तो इसीलिए इसको जो है आधुनिक कहा गया कि इस समय जो है हमने जल संचलित मिश्रित औद्योगिक में भी प्रगति देखी और जो है जो यहाँ पर जो है विद्युत शक्ति यानी जल शक्ति का विविध उपयोग भी हमने यहाँ पर देखा। स्पेनिश सोने और चांदी खदानों में हाइड्रोलिक खनन जो है तकनीकी का उपयोग भी हुआ। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था कि खदानों में हाइड्रोलिक खनन तकनीकों का जो है बहुत काफ़ी उपयोग भी इस समय जो है देखने को मिला, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। देखा जाए तो इस समय और एक व्यवस्थित बात यह थी कि सुव्यवस्थित वर्जनिकी और बैंकिंग नेटवर्क का भी अस्तित्व हमें नज़र आया और धन का व्यापक उपयोग रोमन अर्थव्यवस्था के सभी संकेत देते हैं। तो देखा जाए इन कारणों से जो है
ये काफ़ी आधुनिकता की तरफ यहाँ पर रोमन साम्राज्यों को लेके गया। तो ये देखा जाए तो आज की तरह ही थी, तो कहा जा सकता है कि आधुनिकता की तरफ हम देख सकते हैं। यहाँ पर रोमन साम्राज्य जो है समाज और चाहे इसकी अर्थव्यवस्था काफ़ी आधुनिक थी। नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑल्सो इज मोस्ट इम्पोर्टेंट, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय द लेट एंटीक्वाइट? देयर इज अ लिटिल एंटीक्वाइट इज इम्पोर्टेंट, एक्सप्लेन द रिलीजियस एंड द एडमिनिस्ट्रेटिव चेंज ड्यूरिंग दिस पीरियड। यू नो दैट देयर इज अ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर दिस टाइम व्यू हियर, देयर इज अ लिटिल एंटीक्वाइट इज इम्पोर्टेंट एंड देयर इज एक्सप्लेन द रिलीजियस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव चेंजेस हियर ड्यूरिंग दिस पीरियड। The term later antiquaries want used to describe their final fascinating of period in the evolutions and break up of the Roman Empire and refer to broadly to be a 4th to 7th century. 4th to 7th century, there is a most important period time here, and this period was a fully of many cultural and economic advances and flowing religious and administrative changes were made in their Roman Empire during this period. Let see. You know that there is a religious changes during the here 4th and 5th century here. In the 4th century empire, Constantinople is a made of Christianity in their official religions. This is important. Christianity, there is official religions. In the 7th century, Islam is rose. In the 7th century, Islam is rose. And this religions also is again become very popular rapidly. But the administration change, this is a changes occurring in their time of tolerance and continue till their time of constitutionality change where is flowing. Let's see administrative changes here. There is a declaration here. Here see the changes in the time of Diocletians, and there is a here first point, he is abandoned their territory that had a less economic or strategic value. He abandoned their territories that had a less economic and strategic value. His fortified is a frontiers of empire, and he reorganized there is a provincial boundaries here, and spread civilians from the military functions and granted to the greater autonomy to be military commanders. This is important here according to their administrative here. The next year change in the time of Constantine's here. This is important. He create a Constantinople, there is a made in the second capital. The creator Constantine and there is made it a second capital. It was surrounded on the three sides of the sea. And as a new capital required a new center, there was a rapidly expansion of the governing classes in the 4th century. हम जो यहाँ पर चैप्टर कर रहे हैं तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, काफी महत्वपूर्ण चैप्टर है। इसके अंतर्गत अगला जो हमारा क्वेश्चन आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि उत्तर पुरातनता से आप क्या समझते हैं, यानी लेटर एंटीक्विटी क्या होती है। लेटर एंटीक्विटी यानी उत्तर पुरातनता से आप क्या समझते हैं, और इस काल में हुए धार्मिक एवं प्रशासनिक परिवर्तन की व्याख्या करें। यानी हमने यहाँ पर दो क्वेश्चनों को जो है बेखूबी रखा है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक तो लेट एंटीक्विटी है और दूसरा है रिलीजियंस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव जो है चेंजेस, तो ये काफ़ी महत्व रखेगा एग्जाम व्यू से। अगर हम देखें लेट एंटीक्विट वन, देखें शब्द का उपयोग रोमन साम्राज्य के विकास और विघटन में अंतिम आकर्षक अवधि का वर्णन करने के लिए किया जाता है। यानी एंटीक्विटी जो है शब्द देखा जाए तो रोमन साम्राज्य के विकास और विघटन में अंतिम आकर्षण अवधि का ये वर्णन करता है, और मोटे तौर पर चौथी से सातवीं शताब्दी के संदर्भित करता है। और यह काल अनेक जो है सांस्कृतिक एवं आर्थिक प्रगति में परिपूर्ण था, और इस अवधि के दौरान रोमन साम्राज्य में निम्नलिखित धार्मिक और प्रशासनिक परिवर्तन किए गए।
जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थे। इस समय के दौरान बहुत से धार्मिक और प्रशासनिक परिवर्तन हुए। इसको हमें देखना है कि आखिर क्या धार्मिक परिवर्तन हुए और प्रशासनिक परिवर्तनों में भी क्या चेंजेस आए। चलिए देखते हैं धार्मिक परिवर्तन क्या हुए। यहाँ पर जो हमारे समक्ष आया है धार्मिक परिवर्तन, धार्मिक परिवर्तन पर अगर हम नज़र करें तो कहते हैं चौथी शताब्दी में साम्राज्य कॉन्स्टेंटाइन्स ने ईसाई धर्म को एकाधिकार धर्म बना दिया। यानी चौथी शताब्दी में सम्राट जो है कॉन्स्टेंटाइन ने ईसाई धर्म को जो है एकाधिकार धर्म बना दिया, यानी एक ही धर्म बना दिया। पूरे साम्राज्य में एक ही धर्म का जो है महत्व रह गया। इवन कि जैसे आगे बढ़ा सातवीं शताब्दी में इस्लाम का यहाँ पर उदय हो गया। इस्लाम धर्म जो है इस समय आ गई और यह धर्म भी तेजी से लोकप्रिय होने लग गया। तो देखा जाए तो सारे धार्मिक परिवर्तन थे। जहाँ पर ईसाई धर्म की प्रचार की गई वहीं पर सातवीं शताब्दी में ईसाई इस्लाम का जो है उदय हो गया और ये धर्म जो है बहुत तेजी से लोगों में विकास के मार्ग पर अग्रसर होने लग गया। उसके पश्चात अगर बात करें प्रशासनिक परिवर्तन की तो कहते हैं ये परिवर्तन देखा जाए तो डायोक्लेटियन 243 से 305 के समय में हुआ और कॉन्स्टेंटाइन के समय जारी रही। और ये परिवर्तन कुछ इस प्रकार थे, इसमें दो पार्टों में इसको जो है परिवर्तित किया गया है। एक पहला है डायोक्लेटियंस के समय में परिवर्तन। तो डायोक्लेटियंस के समय में क्या क्या परिवर्तन हुए? उसने उन क्षेत्रों को त्याग दिया जिनका आर्थिक और सामरिक महत्व कम था। ये काफ़ी महत्वपूर्ण इसकी विचारधारा थी कि उन क्षेत्रों को उसने त्याग दिया जहाँ पर आर्थिकता जो है बहुत कम थी, वहाँ पर बिजनेस नहीं की जा सकती थी। तो ऐसे क्षेत्र को जो है इसने नकार दिया। उसने साम्राज्य की सीमाओं को मजबूत किया। देखिए कोई भी सरकार हो, कहते हैं सीमाओं का मजबूत करना ये काफ़ी महत्वपूर्ण था। हमने मेसोपोटामिया में भी पिछले चैप्टर में भी बात को उजागर किया कि वहाँ पर भी सीमाओं को जो है काफ़ी मजबूती किया गया। और उसने प्रांतीय सीमाओं का पुनः गठन किया, यानी जो प्रांतीय सीमाएँ थी उनका दोबारा से जो है पुनः गठन किया गया, दोबारा से निर्माण करवाया गया। तो ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी। उसने नागरिकों को सैन्य कार्य में अलग कर दिया और सैन्य कमांडरों को अधिक स्वायत्तता प्रदान की। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था कि नागरिकों को सैन्य कार्य से अलग कर दिया और सैन्य कमांडर को और भी अधिक जो है शक्ति प्रदान की गई। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर डायोक्लेटियंस के जो है परिवर्तन देखने को हमें मिला। उसके पश्चात आता है कॉन्स्टेंटाइन्स के समय में क्या क्या परिवर्तन हुए। तो कॉन्स्टेंटाइन्स जो था काफ़ी महत्वपूर्ण था और उसने जो है कॉन्स्टेंटिनोपल बनाया और उसने दूसरी राजधानी भी बनाया, यानी इसके समय में दूसरी राजधानी बनाई गई। और यह तीन तरफ से समुद्र से घिरा हुआ था। जो राजधानी नया बनाया गया वो तीनों तरफ से समुद्र से घिरा था। इसका मतलब था कि यहाँ पर दुश्मनों का जो है बाढ़ खाली जाता, क्योंकि नई राजधानी के नए सीमेंट की आवश्यकता थी। इसलिए चौथी शताब्दी में शासक वर्ग का तेजी से विस्तार भी हुआ। द नेक्स्ट क्वेश्चन ऑल्सो इज मोस्ट इम्पोर्टेंट। वट वॉज द 3rd century crisis in the Roman Empire? What was the 3rd century crisis in the Roman Empire? There is a most important question here. 3rd century as crisis of Roman Empire. The 1st and 2nd century were at about the pace of prosperity and economical expansion. But the 3rd century is about there is a first major sign of the internal strain here. There is important. The 1st and 2nd century were at about the pace and projects and economic expansion, but 3rd century is brought as a first major signs of the internal strain here. For the 230 as their empire found itself fighting on the several front of stimulancy. There is important. They are fighting on the several front here. In Iran, in a 225, a new and a more aggressive descent is emerged, and there within there just 15 years were expanding rapidly in the direction of the Euphrates. There is a direction of here rapidly in the Euphrates. In a famous rock inscription cut in the 3 languages, Shapur I, the Iranian rulers claiming they had to annihilated a Roman army of 60,000 and even captured their eastern capital of Antioch. This is important. Antioch here, a
60,000 रोमन आर्मी, देयर आर 60,000 रोमन आर्मी. द जर्मनिक्स अट्रैक्ट टू द रेदर्स ट्रेवल्स अलायंसेस बिगेन टू बी मूव अगेंस्ट द रेनेस एंड दैनो नूब्स ऑफ फ्रंटियर्स एंड फ्रॉम 233 टू 280 से रिपीटेड इन्वेंशन ऑफ प्रोवाइनेंस दैट स्ट्रेच फ्रॉम द ब्लैक सी टू द अल्फस एंड साउथर्न जर्मनी. द अल्फस एंड द साउथर्न जर्मनी. द रोमन्स वेर फोर्स टू द अबाउंडेंस मच ऑफ देयर टेरिटरी बिहाइंड देयर इज अ डैनोब्स. देयर एम्पायर्स ऑफ दिस पीरियड वेर कंसिस्टेंसी इन देयर फेल अगेंस्ट द barbarians. Barbarians doesn't put in the rapidly successions of empire in the 3rd century in a obvious the septum of the stand for faced by the empire in this period. यहाँ पर जो हम कर रहे हैं तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो आया है काफी महत्वपूर्ण है कि रोमन साम्राज्य में तीसरी शताब्दी का संकट काल क्यों कहा जाता है. आप क्वेश्चन समझ रहे हो कि रोमन साम्राज्य में तीसरी शताब्दी जो आई वो संकटों का समय था. देखिए संकटों का समय तब होता है जब यहाँ के अर्थव्यवस्था बिगड़ते हैं या शासक जो होता है कुछ मनमानी कार्य करने लग जाते हैं. तो रोमन साम्राज्य में जो तीसरी शताब्दी थी वो संकटों का समय काल था. कई कारण हो सकते हैं, क्या पता दूसरे राज्य से आक्रमण करने कुछ आ गए हों, क्या पता अपनी घरेलू समस्या से जूझने लग गए हों, तो बहुत से यहाँ अवधारणाएँ प्रस्तुत होती है. लेकिन जर्नली सी बात आप तो क्वेश्चन समझ गए होंगे कि रोमन साम्राज्य में तीसरी शताब्दी का संकट क्या था. तो अगर हम पहले पॉइंट में डालें तो ये साफ करता है कि पहली और दूसरी शताब्दी शांति समृद्धि और आर्थिक विस्तार की ओर थी. यानी पहली दूसरी शताब्दी जो थी काफ़ी महत्वपूर्ण थी और इसमें शांति समृद्धि और आर्थिक विस्तार हुआ. लेकिन जैसे वो तीसरी शताब्दी के आंतरिक तनाव के पहले प्रमुख संकेत लेकर आई, जैसे तीसरी शताब्दी में प्रवेश हुआ बहुत से तनाव की जो है संकेत मुख्य रूप से देखने को मिला. कहते हैं दोस्तों 30 के दशक से साम्राज्य ने खुद को एक अस्थाई कई मोर्चों पर लड़ते हुए पाया. यानी देखा जाए 230 के दशक में साम्राज्य जो था कई जगहों पर जो है संघर्ष करता हुआ नजर आया. तो कहते हैं दूसरी शताब्दी के ही स्टार्टिंग से, यानी शताब्दी के स्टार्टिंग से ही जो नए नए संघर्ष जो है साम्राज्यों के समक्ष आने लगा. और 225 में ईरान में एक नया और अधिक आक्रामक राजवंश उभरा और केवल 15 वर्षों के भीतर फरात की दिशा में तेजी से विस्तार कर रहा था. अब देखिए ईरान में जो है 225 में सबसे अधिक आक्रामक राजवंश की उदय हुआ और इसका समय काल 15 वर्ष में ही अपने आप को इसने विस्तार के चरम सीमा पर पहुंचा लिया. देखा जाए तो तीन भाषाओं में कटे गए ये प्रसिद्ध शिलालेखों में ईरानी शासक शाहपुर प्रथम ने दावा किया कि उसने 60,000 की रोमन सेना को नष्ट कर दिया. देखिए 60,000 रोमन सेनाओं को नष्ट करना आम बात नहीं था, लेकिन ये बात शाहपुर प्रथम ने यह दावा किया. और यहाँ तक कि एंटी ओक के पूर्वी राजधानी पर भी कब्जा कर लिया. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण जो है तीसरी शताब्दी था जो कि संकटों का काल के रूप में देखा जा सकता है. कहते हैं अगर देखा था जर्मनिक जनजातियों या बल्कि आदिवासी गठबंधन राइन और डैन्यूब सीमाओं के खिलाफ लड़ने लग गए थे, क्योंकि देखा जाए तो ये संघर्ष का काल था और कई जनजाति आदिवासी जो थे अपने गठबंधन राइनस और डैन्यूब जो है सीमाओं के लिए लड़ने लग गए. और 233 से लेकर 280 की अवधि में काला सागर से जो है अल्प्स और दक्षिण जर्मनी तक फैले प्रांतों पर बार बार आक्रमण हुए और इन आक्रमणों के कारण जो है संकट का काल कहलाने लग गया ये, क्योंकि चारों तरफ जो है ये समय संकटों से घिरा हुआ था. रोमनों को देखा जाए तो डैन्यूब में पहाड़ का अधिकांश क्षेत्र छोड़ने के लिए मजबूर होना पड़ा और इस काल के सम्राट लगातार बर्बर लोगों के विरुद्ध मैदान में थे. तो जनरल सी बात है इस समय बर्बर लोगों की कमी नहीं थी और चारों तरफ जो है संघर्ष का जो है काफ़ी जो है संघर्ष देखने को मिला. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है
तीसरी शताब्दी में सम्राटों के तेजी से उत्तराधिकारी इन अवधि में साम्राज्य द्वारा समान किए गए तनाव का एक स्पष्ट लक्षण दिखा। यानी तीसरी शताब्दी में एक और बात देखने को मिली कि उत्तराधिकारी आपस में लड़ने लग गए और ये सबसे बड़ा संघर्ष था। कहते अपने ही जो है दुश्मन बन गए। तो ये देखा जाए तो काफ़ी संकट का समय काल था, क्योंकि यहाँ पर बाहरी आक्रमण तो थे ही थे, प्लस घरेलू आक्रमण भी थे, प्लस जनजाति और आदिवासी में भी सीमाओं के लिए जो है लड़ना पड़ा। और इवन कि राजाओं ने चारों तरफ से घिर भी गए थे समुद्र के किनारे। तो ये समय काल जो तीसरी शताब्दी थी, ये क्राइस्ट की काल कहे जा सकती, संकट का काल कहा जा सकता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन था। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अराइव हियर, व्हाट डू यू नो अबाउट द अगस्तस, एक्सप्लेन। दिस इज इम्पोर्टेंट हियर, व्हाट डू यू नो अबाउट द अगस्तस, हु इज द अगस्तस। दिस इज इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर देयर अ चैप्टर एम्पायर अक्रॉस द थ्री कॉन्टिनेंट हियर। अगस्तस वॉज द फाउंडर ऑफ द रोमन एम्पायर, यू नो दैट। हु इज द अगस्तस, अगस्तस वॉज द फाउंडर ऑफ द रोमन एम्पायर एंड इट इज़ द फर्स्ट एम्पायर रूलिंग फ्रॉम 27 BCE अंटिल हिज डेथ इन द 14 CE। दिस इम्पोर्टेंट, देर इज द एम्पायर रूलिंग सीरिया फर्स्ट, देर इज द फाउंडर ऑफ रोमन एम्पायर, ही वाज अ बॉर्न गेयूस, गेयूस ऑक्टेवियस इनटू एन ओल्ड एंड वेल्दी क्वेस्टेरियंस ब्रांच ऑफ प्लेवियंस ऑक्टेवियस Octavi family, you know that. There's important, the born of Gaius Octavius into the old and wealthy Equatorians branch of Pavilions and Octasia, Octavius family. There's important. In the 44 BCE, he was adopted to the posthumous in their maternal great uncle Gaius Juices and the cessor of flowing cessor is Ashinations, and together with Mark Antonin there is a Cures Lipuda they formed the second Timivir. Timivirate there is a defeated there a cessor of Cassia. There is most important here. Following there is a victory at the Philippis, there are Timivirate they divided in the Roman Republic among them to the ruled a military director. It's important. And Lepidus was the keep into the exile and the stepper of the position, and Antonius the committed of suicide. And flowing is the defeated at the Battle of Actium by the Augustus in the 31 BCE. After the demise of the second triumvirate of Augustus, restored there is the outward of facet of the free republic, and with the governmental power vested in the Roman center, the executive is magistrates and the legislative assemblies here. Doesn't know, it's important, the executive and magistrates and the legislative assembly here. In a relative, however, that it is the autocratic power over the republic as a military dictator. By the law, Augustus held a collection of power and granted to him for a life by the center, and included supreme military command and those of tribunes and censor. It's important. It took a several years for the Augustus to be devolved their framework, within which the formally is republican state and could be led under his rule. He rejected to the monarchical titles and instead to call himself a princep or civitas and first citizen. That's important. He's a under ruler that rejected their nominal title, and himself a princeps or civitatis is a first citizen. The meaning here. The resulting constitutional framework become now as the principate, the first phase of Roman Empire. हम यह कर रहे हैं तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है। इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो हमारे समक्ष आया है कई मानने में महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको पता होगा कि कोई भी चीज़ का निर्माण जो होता है
कोई न कोई व्यक्ति किसी न किसी समय काल में करता है। हम यहाँ पर रोमन एम्पायर के बारे में पढ़ रहे हैं, तो रोमन एम्पायर तो है, लेकिन रोमन एम्पायर की स्थापना किसने की, रोमन एम्पायर जो है कैसे जो है फला फूला और कैसे इसका विकास हुआ, ये बहुत से प्रश्न हैं। लेकिन जनरल सी बात जो है, ये क्वेश्चन आपका सभी आंसरों का जो है बखूबी आंसर दे देगा, क्योंकि हमारा क्वेश्चन ही यही है कि आप अगस्तस के बारे में क्या जानते हैं, कौन अगस्तस है और अगस्तस था कौन, और इसका इस क्वेश्चन में क्यों त्रिपाण स्टडी सेंटर ने सिलेक्ट किया है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ बात है, अगर क्वेश्चन में कुछ खास है तभी यहाँ पर त्रिपाण स्टडी सेंटर ने इसको सिलेक्ट किया है कि अगस्तस कौन था, अगस्तस के बारे में आप क्या जानते हो। तो जर्नल सी बात है, अगर हम आंसर की तरफ अपना रुख करें तो अगस्तस रोमन साम्राज्य का स्थापक है। अगस्तस कौन है, रोमन साम्राज्य का स्थापक है, यानी वो पहला व्यक्ति है जिसने रोमन साम्राज्य का स्थापना किया, उसका पहला सम्राट था वो, जिसने 27 ईसा पूर्व से लेके 14 ईस्वी पूर्व में अपनी मृत्यु तक शासन किया। काफ़ी महत्वपूर्ण समय काल है जब तक इसने यहाँ पर राज्य किया, और ये पहला व्यक्ति था जिसने रोमन साम्राज्य का स्थापना किया। उनका जन्म जो था गयूस एक्टोवियस के रूप में प्लेवियंस एक्टोवियस परिवार की एक पुरानी और धनी अश्वरोही शाखा में हुआ, यानी इनका जन्म जो है गयूस एक्टोविलियस के रूप में जो है प्लेवियंस एक्टोवियस परिवार की एक पुरानी और धनी शाखाओं में हुआ, और 44 ईसा पूर्व में सीजर की हत्या के बाद उनके मामा गयूस जूलियस सीजर ने उन्हें जो है मरणोपरांत गोद ले लिया, यानी इनका जो है मामा ने इनको गोद लिया मरणोपरांत तक, यानी जब तक वो जिंदा रहे तब तक ये जो उनके पुत्र के रूप में संहित रहे। मार्क एंटोनी और मार्कस जो लेपिडस के साथ मिलकर उन्होंने सीजर के हत्यारों को हराने के लिए दूसरी तिकड़ी का गठन किया। यानी देखा जाए तो यहाँ अगस्तस रुके नहीं, अगस्तस ने उनके जो मामा के हत्यारे थे सीजर के हत्यारों को हराने के लिए उसने दूसरी तिकड़ी का गठन किया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण शासन की तरफ यहाँ इशारा करता है। लिबियो में अपनी जीत के बाद जो है त्रियवेरेट ने रोमन साम्राज्य को उनके बीच विभाजित कर दिया और सैन्य तनासा के रूप में शासन किया। तो फिलिपी में अपनी जीत के बाद जो है त्रियवेरेट को रोमन साम्राज्य को उनके बीच विभाजित करके जो है तनासा के रूप में शासित किया और लेपिडस और निर्वासन में रखा गया, उसका पद छीन लिया गया, और 31 ईसा पूर्व में जो अगस्तस द्वारा एक्टियमस की लड़ाई में अपनी हार के बाद एंटोनी ने आत्महत्या कर ली। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था, 31 ईसा पूर्व में जो है अगस्तस द्वारा एक्टियमस की लड़ाई में अपनी हार के बाद एंटोनी ने आत्महत्या कर ली, और द्वितीय त्रिमूर्ति के निधन के बाद अगस्तस ने स्वतंत्र गणराज्य की बाहरी पहलू को बहाल किया, जिसमें सरकारी शक्ति रोमन सीनेट कार्यकारी जो है मजिस्ट्रेट और विधानसभाओं में निहित थी। अब देखिए उस समय जो है विधानसभाओं की जो है शाखाओं में परिवर्तन किया गया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी। हालांकि वास्तव में उन्होंने एक सैन्य तनाशाह के रूप में गणराज्य पर अपनी निरंकुशता शक्ति बरकरार रखी, यानी देखा जाए तो यहाँ तनाशाह निरंकुश शक्ति के रूप में अपनी शक्ति को इन्होंने जो है अगस्तस ने कायम रखा। अब कानून के अनुसार अगस्त के पास सीनेट द्वारा जीवन भर के लिए दी गई शक्तियों का एक संग्रह था, जिसमें सुरक्षा सैन्य कमान और ट्रिविजन्स और सेंसर शामिल थे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आता है। अगस्तस को यह जो है ढांचा विकसित करने में कई साल लग गए, यानी अगस्तस के इन प्रयासों में काफ़ी समय लगा, क्योंकि रोमन साम्राज्य को गठन करना आम बात नहीं था, जिसके तहत उसके शासन के तहत औपचारिक रूप से जो है गणतांत्रमक राज्य का नेतृत्व भी किया जा सके। उन्होंने राजशाही उपाधियों को अस्वीकार कर दिया और इसके बजाय खुद को जो है प्रिंसेप्स सिवोरेटियस यानी प्रथम नागरिक कहलाने में उनको काफ़ी दिलचस्पी रहा, यानी उन्होंने अपने आप को जो है राजशाही उपाधि को त्याग करके प्रथम नागरिक के रूप में अपने आप को प्रचलित किया। परिणामी सर्वाधानिक ढांचों को रोमन साम्राज्य के पहले चरण जो है प्रिंसिपेट के रूप में जाना जाने लग गया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और काफ़ी ज़रूरी भी है। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर जो है अगस्तस कौन थे और अगस्तस कितनी महत्वपूर्ण यहाँ पर रोमन साम्राज्य के जो है डेवलपमेंट में
योगदान दिया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और आपको एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है किसी भी रूप में, तो इसलिए आपको इसको अच्छे से करने की आवश्यकता है, समझने की आवश्यकता है और नोट करने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन अराइव हियर, कंपेयर द सोशल कंडीशन इन द एंशिएंट ग्रीक एंड रोम। यू नो दैट इज इम्पोर्टेंट, कंपेयर द सोशल कंडीशन इन एंशिएंट ग्रीक एंड रोम। द ग्रीक सोसाइटी वॉज डिवाइडेड इंटू थ्री क्लासेस। द ग्रीक सोसाइटी डिवाइडेड इंटू थ्री क्लासेस, अ नोबल्स मीन्स अपर क्लास एंड डेमोस आर फ्री पीपल एंड थर्ड ईयर स्लैब। देयर इज अ ग्रीक सोसाइटी डिवाइडेड हियर थ्री फेस हियर एंड ऑल्सो हियर द रोमन सोसाइटी वॉज ऑल्सो डिवाइडेड इंटू थ्री ग्रुप। देयर इज अ फर्स्ट ईयर द पेस्ट्रिशियंस आर द रिच एंड नेक्स्ट ईयर Pelvians are common people and the slab. Slab is common for the Roman and the others here. The upper class in the both the countries included rich and the landed aristocracies with their led to the very luxury life. Upper class both the countries. There is a luxury life is spent here. The second class was comprised to the traders is a craftsman, warrior and cultivator. And these people enjoy all the civil rights but they had to beware to the burden of most of the taxes. There is a most of burden here, taxes. For this purpose they were against the upper class. They are against the upper class for the second class here. The condition of third class, there is slab. Slab is very bad in the both the country. Both the country slab is a very bare condition and they are both and the salt in the market. Both and the salt in the market. There's a bad condition on this two countries here. The slab is a very bad condition on this country. They are both and salt the market and they were treated like animal by their master. There is a treat by the animal by their master. This is a very bad condition on this two countries here. A large number of people in the ancient Greek and Rome were Slav. There is a large number of people ancient Greek and Rome were Slav. Both are countries, there is a large number of Slav here. The prisoner of the war was those who could be not paid. There is a debt but were keep as the Slav. And their condition was very bad. And they had to work day and the night. And they were is a deprived of all the social and political rights. You know that. This is the most important here point. There is a bad condition of there is a slab here. The ancient Greek and Romans both are countries here. All types of work were taken from to slab. All types of work were taken from a slab. And there was employed in the agriculture, mining, road building, workshop and other ships here. There is a work for the slab here every time. The slab system produced on the evil effects of both on the Greek and the Roman societies and continuous exploitations of the slab often lead them to be revolt and the state had to be strengthened. It's a force constantly to the suppress of them. This is important. हम जो यहाँ पर कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है हिस्ट्री का 11वीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए। तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो है काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए, प्राचीन यूनानी और रोम के सामाजिक स्थिति को तुलना करना है कि यूनानी में और रोम में क्या अंतर है। देखा जाए तो यहाँ पर कोई भी अंतर समाज में हमें देखने को नहीं मिला, दोनों में सेम कंडीशन है। जैसे हम यूनानी समाज की तीन वर्गों में विभाजित देख रहे हैं, उसमें कुलीन या उच्च वर्ग सम्मिलित हैं, डोमो या मुक्त लोग होते हैं या गुलाम। तो ये तीन जो है समाज में विभाजित हैं, उच्च वर्ग, मिडल वर्ग और स्लैब। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, ये यूनानी विभाजित थे। अब रोम में देखते हैं ये कितने भागों में विभाजित हैं। यहाँ पर देखिए तो रोमन साम्राज्य भी जो है तीन भागों में विभाजित था। पहला जो था प्रेटिसियन या अमीर वर्ग के थे,
ठीक है। दूसरा जो था प्लेवियंस या आम लोग थे, और गुलाम इसमें भी सम्मिलित था। यानी देखा जाए तो हमने ग्रीक और रोमन दोनों में ही गुलाम जो है देखे हैं, जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। और देखा जाए तो दोनों ही अवस्थाओं में गुलाम का यहाँ पर महत्वपूर्ण योगदान हो सकता है। तो चलिए देखते हैं इस समय काल में जो है गुलामों की क्या दशा थी, क्योंकि दोनों में हमें जो है कॉमन के रूप में गुलाम देखने को मिला। तो चलिए इनके बारे में थोड़ा विस्तार पूर्वक चर्चा करें और जाने इनके हर एक पहलू को। दोनों देशों में उच्च वर्ग में अमीर और जमींदार अभिजात वर्ग शामिल थे, जो बहुत ही विलासतापूर्ण जीवन व्यतीत करते थे। जैसे कि हमने हर एक समय काल में, चाहे मेसोपोटामिया हो, चाहे किस तरह से सिंधु घाटी सभ्यता हो, सभी में हमने जाना है कि वहाँ पर उच्च वर्ग के लोग जो अमीर वर्ग में आते थे, जमींदार होते थे, वो कहते विलासतापूर्ण जीवन जीते थे। यानी उनको जीवन में कोई तरह की तकलीफें नहीं होती थी, हर तरह से जो है परिपूर्ण थे। दूसरे वर्ग में व्यापारी आते थे, शिकार शिल्पकार आते थे, योद्धा कृष्ण शामिल थे। यानी दूसरे वर्ग में जो है व्यापारी, शिल्पकार, योद्धा और कृषक शामिल थे, और इन लोगों को सभी नागरिक अधिकार प्राप्त थे, लेकिन अधिकांश करों का बोझ भी इन्हें ही उठाना पड़ता था। इसी उद्देश्य से वह उच्च वर्ग के विरोधी थे, क्योंकि उच्च वर्ग हमेशा विलासतापूर्ण जीवन जीते थे और सारे के सारे जो है आम गरीबों से वसूला करते थे टैक्स के रूप में। जैसे आज भी, आज हम जहाँ 21वीं शताब्दी में है, आज भी ऐसा ही है। आज देखा जाए तो सबसे अधिक पीसा जा रहा है गरीब। गरीब उस समय भी पीसी जा रही थी, आज भी गरीबों का वही दशा है। गरीबों पर देखते ही हो, सरकार आए दिन नए नए टैक्स का इंक्लूड किया जा रहा होता है, और आम गरीबों के रोटी कपड़ा मकान जो प्राथमिक आवश्यकता है 100 किलोमीटर दूर रह जाता है। और आज के समय भी वही दशा है कि अमीर लोग जो है बड़े बड़े साहूकार हैं, बड़े बड़े इंडस्ट्रीज हैं, वो लोग जो है लग्जरी जीवन जी रहे हैं, विलासतापूर्ण जीवन को जो है निर्वाह कर रहे हैं, लेकिन आम गरीब बंदे जो है दो वक्त की रोटी उठाने में ही, लेने में ही उनका जीवन निकल जाता है। तो ये पहले भी थी, आज भी वही सिस्टम है। ना तो सरकार बदली, ना जो है राजा का रूल रेगुलेशन बदला। कहते हैं बदल तो इंसान रहे हैं, कहते हैं सारी प्रथाएं वही है, सिर्फ समय काल बदलता जा रहा है। पहले भी गरीब को जो है बड़े बड़े लोग प्रताड़ना करते थे, आज मॉडल दुनिया में भी वही सिस्टम देखने को मिलता है। और उस समय भी टैक्स जो है बहुत अधिक मात्रा में जो है मध्य वर्ग के लोगों में लगाए जाते थे, और आज के समय में भी आम गरीब बंदों के लिए टैक्स जो है भरपार करना पड़ता है। और ये सब क्यों होता है? लोगों की या सरकारों की जो है अपनी जो है मनसा पूरा करने के लिए, अपने मकसद को पूरा करने के लिए, अपनी निजी लाभ के लिए सब होता है। तो इसी कारण जो है उच्च वर्ग के विरोधी थे ये जो दूसरे वर्ग के व्यापारी और शिल्पकार, योद्धा और कृषक शामिल थे, वो सारे के सारे उच्च वर्ग के खिलाफ थे। तीसरे वर्ग यानी गुलाम की हालत दोनों देशों में बहुत ही खराब थी। कहते हैं गुलाम की दशा तो एक जानवर जैसी थी। कहते हैं उन्हें बाजारों में खरीदा और बेचा जाता था। ये हालत थी गुलामों की। गुलामों का ना तो कोई कद्र होता था, ना कोई सम्मान, ना कोई इज्जत होती थी, और उनको तो कहते हैं जानवरों की तरह व्यवहार किया जाता था। जानवरों की तरह खरीदना और बेचना उस समय काल में दोनों ही देशों में आम हो गई थी। कहते हैं प्राचीन ग्रीक और रोम में बड़ी संख्या में लोग गुलाम थे, यानी एक दो नहीं थे, कहते हैं बड़ी संख्या में लोग जो थे गुलाम थे, जिनको खरीदा और बेचा जा रहा था। युद्धबंदियों और जो लोग अपना कर्ज नहीं चुका सकते थे उन्हें दास बनाकर रख लिया जाता था। जैसे आज के समय भी आपको देखने को मिलता है कि बड़े बड़े लोग जो होते हैं, बड़े बड़े फाइनेंस कंपनियां होती है, वो क्या करते हैं आपको NOC के नाम पे आपको वही दासता को जो है दोबारा से जो है स्वीकार करवाने के लिए मजबूर करती हैं, और वो आज कानून का सहारा लेती हैं, आज वो जो है अदालत का सहारा लेती हैं। तो बात तो सब वहीं पे है, सब कुछ अभी वहीं पे है, क्योंकि पहले जो थे बड़े बड़े लोग जो गुलाम बनाते थे, जर्नल सी बात, उनको कर्जों में जो है डुबा देते थे। जैसे आज देखिए फाइनेंस कंपनियां जो है आपको फाइनेंस करती है, जब आप कर्जे नहीं चुका पाते हो तो आपको NOC के नाम पे धमकी देते हैं, आपको अदालत ले जाने की बात करते हैं, और आपके जो है सामान जो आपने खरीदा होता है उसको भी ले जाते हैं उठा के, इवन कि वो किस्त भी भरवाते हैं। तो ये सिस्टम कहते हैं बदला नहीं है, कहीं ना कहीं कहते हैं रूप बदल गया है, लेकिन सबका वही उद्देश्य है आम गरीबों को पीसना।
और इसमें गुलामी का जीवन जीने के लिए मजबूर करते हैं। मैं तो हैरान हूँ कि हम 21वीं शताब्दी में आ गए हैं और हमारी ये दशा अभी भी है। किस लिए सरकार क्यों नहीं पारदर्शिता इनमें बरतती है? क्यों नहीं ऐसे फाइनेंस कंपनियों पर ब्रेक लगाती है कि जो लोगों को इस तरह से ठग रहे हैं? और ये एक नागरिक की दशा नहीं है, यहाँ पर कई नागरिकों के से मैंने ये बात सुना है, जाना है, और बहुत अफसोस होता है कि सरकार इस पर कोई एक्शन नहीं लेती है। दोस्तों, ये बहुत विडंबना है, क्योंकि मैं इसलिए इस बात को थोड़ा सा उच्च रूप में बताने कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि ये जनरल सी बात है। आज हर कोई व्यक्ति जो है कोई ना कोई चीज़ जो है फाइनेंस के अंतर्गत लेता है, और मान लीजिए अगर आप बीमार पड़ते हो, कुछ भी होते हो, तो ये कंपनियां आपके सामान भी ले जाते हैं, ठीक है, और आपने जो एक साल दो साल जो किस्त चुकाया होगा वो भी आपका जो है बर्बाद हो जाता है, और ऊपर से बाद में आपको ये मैसेज करते हैं, कॉल करते हैं कि आपके सामान जो हमने लिया था, ठीक है, जो हम यहाँ से उठा के आपको ज़बरदस्ती लेके गए थे, उससे हमें नुकसान हो गया, और आपको अगर NOC चाहिए तो आप क्या कीजिए, मुझे पूरे जो है सारे पैसा दोबारा से चुकाइए, चाहे आपके पास गाड़ी हो, चाहे सामान हो, चाहे ना हो। ये कैसी नीति है, ये कैसे सरकार का जो है दो रवैया है? गरीबों को पीसने के लिए नया रूल बनाया हुआ है क्या NOC के नाम पे? नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट क्या है? अरे भाई, जब सामान आप ले गए, सब कुछ ले गए, तो इसमें तो कहानी ख़त्म हो गया। नुकसान तो लेने वाले का हुआ कि जिस बेचारे ने दो साल तक आपको किस्त भी चुकाया, डाउन पेमेंट भी दिया, ऊपर से आपने कुछ पैसे रह गए इसलिए आप उठा के ले गए, और कहते हो आपको नुकसान हुआ। वही बात यहाँ पर जो है गुलामों के साथ की जाती थी कि इनको जो है बुद्धिवादियों और जो लोग अपना कर्ज नहीं चुका सकते थे, देखिए कर्ज नहीं चुकाते थे, वही दशा के मैंने वर्णन किया, क्योंकि वो लोग भी कर्ज नहीं चुकाते थे, तो उन्हें दास बना के रख लिया जाता था। और आज के समय ये जो है अदालत की धमकी देते हैं, केस करने की धमकी देते हैं। आप सोचिए, आज अदालत आम गरीब बंदों के लिए कि बड़े बड़े लोगों के लिए है, कि फाइनेंस कंपनियों के लिए सब है? मैं तो एक ही बात कहता हूँ, आज हमारे देश में जो भी प्रावधान किया गया है सब अमीरों के गुलाम है, कोई भी आम नागरिकों, आम गरीबों का कुछ भी नहीं है। आम गरीब तो सिर्फ सरकार को टैक्स चुकाएगी और सरकार के दुखों से दर्द झेलेगी, क्योंकि सारा कुछ तो सरकार बड़े बड़े लोगों के लिए करती है, आम लोगों के लिए कहाँ कुछ करती है। अरे भाई, आप सोचते होंगे कि हमेशा आपको जो पेंशन 2000 दे देते हैं, आपको जो 5 किलो गेहूँ चावल दे देते, तो क्या आपको लगता है कि ये इसमें आपका जीवन चल जाएगा? या आपको बिजली फ्री कर देंगे, क्या बिजली खाओगे आप? हैं, क्या पानी पी के जिंदगी जी लोगे? दोस्तों, ये सारी बातें जो है इनकी राजनीतिक इर्द गिर्द के ही तरफ घूमती है, और ये लोग आपको सिर्फ एक गुलाम समझते हैं, ये गुलाम समझ के ही आपको यहाँ ट्रीट करते हैं, आपको एक नागरिक नहीं समझते हैं। और आप लोग भी क्या करते हो, जब इलेक्शन होता है तो आँख बंद कर लेते हो, अफटाक से चले जाते हो, और जिन्होंने जो है लालच की पिटारा भर रखा होता है उस पर जाके हाथ में उंगली दबा देते हो, तो आप भी कहाँ फिर सही रूल रेगुलेशन को पालन कर रहे हो? ऐसे जो लालच देता है सरकार, उसको डायरेक्ट जो है यहाँ से निकाल फेंकिए, तभी जाके समझिएगा कि आप सच्चे नागरिक हो, तब जाके डेमोक्रेसी का सही उपयोग होगा, लोकतंत्र का सही उपयोग तभी हो पाएगा। नहीं तो आपको ये लोग जो है दास बनाकर हमेशा आपसे जो है आप पे ही शासन करेंगे, और ये कोई नहीं कहेगा कि हमारे लिए सरकार है आपके लिए, इनका नाम सिर्फ होता है जनता के लिए, लेकिन काम होता है अपने जेब भरने के लिए। और यही हालत हमें जो है यहाँ पर 3 महा में फैला हुआ साम्राज्य में भी देखने को मिला, और उनकी हालत बहुत ख़राब थी, उन्हें दिन रात काम करना पड़ता था, और वे सभी सामाजिक राजनीतिक अधिकारों से वंचित थे, यानी हर तरह से जो है उनको शोषण किया जाता था। तो ये बहुत ही बड़ी विडंबना थी, कहते रोम में भी था और आपका जो है ग्रीक में भी यही अवस्था देखने को हमें मिला। दासों से सभी प्रकार के कार्य लिए जाते थे, यानी हर प्रकार के कार्य जो है दासों से ही करवाते थे। वो कृषि, खनन, सड़क निर्माण, कार्यशालाओं और जहाज़ों पर कार्यरत होते थे। सारे के सारे गुलाम जो थे कृषि करते थे, खनन करते थे, सड़क निर्माण में कार्य करते थे, कार्यशालाओं में और जहाज़ों पर काम करते थे। यानी आज देखिए, आम लोग यही जगहों पर काम करते हैं, तो आम लोग भी दासों की तरह ही जीवन व्यतीत कर रहे हैं। दास प्रथा ने ग्रीक और रोमन दोनों साम्राज्य पर बुरा प्रभाव डाला, और दोनों के लगातार शोषण के कारण वे अक्सर विद्रोह पर जो है उतारू हो जाते थे। जैसे आज भी देखते ही रहते हो, आज भी कोई ना कोई विद्रोह होता ही रहता है, ठीक है। उन्हें दबाने के लिए राज्यों को लगातार अपनी सेनाओं को मजबूत करना पड़ता था। देयर इज अ नेक्स्ट क्वेश्चन इज मोस्ट इम्पोर्टेंट हियर। द क्वेश्चन हियर, हाउ वाज द रिजाइन ऑफ अगस्तस बाय
27 BC. Discuss. You know that this is the most important question here. The Augustus is the most important founder of Roman Empire. There is Augustus, the founder of Roman Empire. But how was he resigned to Augustus by 27 BC? There is the most important question here. The resign of Augustus initiated on the era of relative peace known as the Pax Romana, the Roman peace year. The day there is a continued wars and the imperial expansion on the empire as a frontiers and 1 year long civil war over to the imperial successions. The Roman world was largely free from a large scale conflict for the more than two countries. The Augusta is the dramatically engaged their empire and exit to the Egypt and Dalmatis is a Ponea is a Norcos and the Retias and expanded to the possessions in Africa and the Germania and completely the conquest of the Hispania. Behind of the frontiers, they secured their empire with the buffer region of silent state and made a peace with their patrician's empire through the diplomacy. He reformed the Roman system of taxation, developed network of the road with on the officially courier system, and established a standing army and also the pretorians guard created to officially police and fire fighting the service for Rome's and rebuilt much of the city during his reign. The Augusta died in the 14 AD at the age of 75. And in mind have to die from a natural cases. He is succeeded as the emperor by his adopted son, also step on the former son-in-law, Tiberius. This is the most important here. Tiberius is the son-in-law. हम जो यहाँ पर कर रहे हैं काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है कि 27 ईसा पूर्व तक अगस्तस का शासनकाल कैसा था। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि 27 ईसा पूर्व तक अगस्तक ने कैसे जो है शासन किया और कैसा शासनकाल था। तो देखा जाए तो मैं आपको बता दूँ साफ शब्दों में कि अगस्तस जो था काफ़ी महत्वपूर्ण जो था राजा था, क्योंकि देखा जाए तो रोमन साम्राज्य का स्थापक के रूप में भी जो अगस्तस ही था, यानी अगस्तस ने जो है रोमन साम्राज्य का जो है स्थापना किया। और कहा जाता है कि अगस्तस के शासनकाल में सापेक्ष शांति के युग की शुरुआत हुई, यानी इसी समय काल से जो है शांतिमय युग थी जहाँ पर हर चीज़ जो है सुख सुविधाओं से भरी हुई थी। इसे पैक्स रोमाना यानी रोमन शांति के नाम से भी जाना जाता है, यानी पैक्स रोमाना यानी शांति का जो है रोमन के नाम से जाना जाता है। और ये अगस्तक के शासनकाल में था। साम्राज्य की सीमाओं पर निरंतर युद्धों या शाही विस्तार शाही उत्तराधिकारी पर एक साल तक चले गृह युद्ध के बावजूद रोमन दुनिया दो शताब्दियों में अधिक समय तक बड़े पैमानों पर संघर्ष से मुक्त थी। यानी देखा जाए तो दो शताब्दियों तक ये जो था कोई भी बड़े पैमानों पर संघर्ष से मुक्त था। बेशक ली उत्तराधिकारी के लिए घरों में लड़ाई हुई, लेकिन इसका बाहरी चीज़ों पर कोई असर देखने को नहीं मिला। अगस्ता से नाटकीय रूप से साम्राज्य का विस्तार किया, यानी देखा जाए तो अगस्त के समय साम्राज्य का काफ़ी विकास हुआ और मिस डेलमेटिया और पेनोनिया नेरिकम और ड्रेटिया पर कब्जा भी कर लिया और अफ्रीका और जर्मनी में जो है संपत्ति का विस्तार किया और हिमपानिया की विजय भी पूरी की। तो ये देखा जाए तो अगस्त का सबसे बड़ी सफलता थी इन साम्राज्य के विस्तार के अंतर्गत। सीमाओं से परे उन्होंने ग्रहक राज्यों में एक बफर क्षेत्र के साथ साम्राज्य की सुरक्षा भी किया और कूटनीति के माध्यम से पार्थिन साम्राज्य के साथ शांति भी स्थापना किया। उन्हें कराधान के रोमन प्रणाली में सुधार किया, यानी देखा जाए तो अगस्तस ने काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर सुरक्षा के ऊपर जोर दिया और एक अधिकारी कुरील प्रणाली के साथ सड़कों नेटवर्क विकसित भी किया गया इस समय और एक स्थायी सेना और प्रेटोरियंस गार्ड की स्थापना भी की गई। कहते रोमन के लिए अधिकारी पुलिस और अग्निशमन सेवाएं भी बनाई गई जो कि उस समय का सबसे बेहतरीन रूल रेगुलेशन थी और अपने शासनकाल के दौरान शहर के अधिकांश हिस्सों का पुनर्निर्माण भी करवाया गया जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था।
ये बात काफ़ी ज़रूरी भी था कि अगस्तस ने काफ़ी महत्वपूर्ण चीज़ों की तरफ ध्यान दिया, जहाँ पुलिस अधिकारी, अग्निशमन सेवाएं, ये सारी चीज़ जो है आधुनिकता की तरफ इशारा करता है। अगस्त की मृत्यु जो है 14 ईसा पूर्व में जो है 75 वर्ष की आयु में हुई। कहते हैं उसकी मृत्यु प्राकृतिक कारणों से हुई और उसके द्वंत पुत्र यानी पूर्व दामाद जो था जो टिबेरियस को सम्राट के रूप में उत्तराधिकारी बनाया गया। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट अराबिया, एक्सप्लेन द सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन इज गवर्नेड बाय द पॉलिटिशियन ऑफ द सेंटोरियल रैंक इन द रोम। यू नो दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हियर, एक्सप्लेन द सिस्टम ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन गवर्नेड बाय द पॉलिटिशियंस ऑफ सेंटोरियल रैंक इन रोम। यू नो दैट in the ancient Rome, provenance is generally governed by the politician of centurial rank, usually a former to the consuls. You know that there's an important. A later expansion was the provenance of Egypt, incorporated by Augustus. There is Egypt incorporated by the Augustus after the death of the Cleopatra. It was ruled by the governor of Equatorians rank only, and where was the discouragement to centurial ambitions as a Egypt was are considered Augustus is a personal property and following the tradition of earlier Heliocentric king here. The territory of people who were defeated in a war meant to be bought there under various form of territory, in some cases are entire and complete of is a subjection. The formal annexations of territory create a provenance in their modern sense of administrative unit. That was a geographical defined here. A republicans is a provenance where administered in a 1 year and termed by the consuls and the spectators who had held office the previous year. This is important, and the Rome started expanding behind the Italy during the First Punic War. The first permanent provenance was annexed to the various Sicilies in the 241 BC and Sardinia in the 237 BC. This is the most important period time here. Military expansionism keep on increasing the number of these administrative provenances here, and until there were no longer enough qualified individuals to fill the post here. And the term of provisionals governors is often had to be extended for the multi-year. And on the occasion the center is awarded to the imperiums, even to the private citizens, and mostly notably there is a mess they are great. The progressions of undermine the republican constitutional is a principle of annual elected magistracies, and the amassing of the disproportionate is wealth and military power by a few men through their provisional commanders was a major factor in the transitions from the republic to the imperial autocracy. This is an important point here. यहाँ पर आगे जो हमारे समक्ष आया है, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, ये काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है। तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इसके अंतर्गत हमारा जो अगला क्वेश्चन आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें है कि रोम में सेंट्रल रैंक के राजनेताओं द्वारा शासित प्रणाली की व्याख्या करना है। जो सीनेटोरियल्स जो थे रोम में सेंट्रल रैंक के राजनेताएं थे, वो कैसे शासन करते थे, अगस्तस के बाद ये लोग की क्या मतलब राजनीतिक गतिविधियां थी और कैसे ये लोग राज करते थे रोम में, कब सेंट्रल रैंक के राजाओं द्वारा। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि राजनेता कैसे शासन कर सकते थे उस समय। कहते प्राचीन रोम में प्रांत आमतौर पर सेंट्रल रैंक के राजनेताओं द्वारा शामिल होते थे, जो आमतौर पर पूर्व कौशल होते थे, यानी इनमें काफ़ी कुशलता होती थी और ये राजनीति करना बखूबी जानते थे और इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते एक बार अपवाद मिश्र का प्रांत था,
यानी एक बार प्रॉब्लम आई तो वो था मिस्र का जो है प्राण, जिसे अगस्तस द्वारा शामिल किया गया था। अगस्तस ने इसको बहुत ही सरलतापूर्वक जो है मिस्र को अपने जो है राज्य में सम्मिलित किया था। और क्लियोपोट्रा की मृत्यु के बाद इस पर केवल अश्वरोही रैंक के गवर्नर द्वारा शासन किया गया। मतलब ये हुआ कि यहाँ पर अगस्तस ने इसको जो है अपने प्रांत में शामिल किया और क्लियोपेट्रा जो वहाँ पर शासन करता था उसके मृत्यु के बाद इस पर केवल अश्वरोही रैंक का मतलब होता है दोस्तों कि जिनको आश्रय दिया गया था, जिनको बनाया गया था, वैसे रैंक के गवर्नर द्वारा यहाँ पर शासन किया गया। और शायद सेंटेरियस महाकांक्षाओं को प्रोत्साहित करने के लिए, क्योंकि मिश को पहले ही है निस्टेटिक्स राजाओं की परंपरा के बाद अगस्तस की नीति संपत्ति माना जाता था, यानी अगस्तस का जो मेन संपत्ति माना जाता था, उत्तराधिकारी माना जाता था, उनको जो है हेलेनिस्टिक राजाओं की परंपरा के अंतर्गत। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप समझ गए होंगे कि अगस्तस ने जो है मिस प्रांत को अपने राज्य में सम्मिलित किया और क्लियोपेट्रा के द्वारा मृत्यु के पश्चात जो है इस पर गवर्नर राज करने लगे। और क्लियोपेट्रा कौन था? क्लियोपेट्रा जो था मिस पर राज करने वाला राजा था, क्योंकि अगस्त काम ने सम्मिलित किया और राज्य भी किया, लेकिन उसके बाद क्लियोपेट्रा ने जो है इसको संभाल लिया। जब इसकी मृत्यु हो गई क्लियोपेट्रा की, तो जर्नल सी बात है इसको जो है अश्वरोही रैंक के गवर्नरों ने इसको संभाला। और इनका महत्वाकांक्षा थी कि इनको और भी एस्टिब्लेट किया जाए, और जो अगस्तस के जो संपत्ति थी, जो निजी संपत्ति थी, उसका जो है मेली हेनेस्टिटिक्स को माना जाता था कि संपत्ति के मुख्य अधिकारी है। युद्ध में पराजित लोगों के क्षेत्र को विभिन्न प्रकार की संधि के तहत लाया जा सकता था, और कुछ मामलों में पूर्ण अधीनता भी शामिल हो जाती थी। यानी इसमें यही बात दर्शाया गया है कि पहले के समय में जब राजाओं में युद्ध होते थे और एक राजा हार जाता था, तो दूसरा राजा उसकी संपत्ति को हड़पता नहीं था और न ही जो है उस राज्य पर राज्य करता था, सिर्फ उसको ये कहता था कि आप जो हो हमारे राज्य के अधीन हो और आपको जो है हमारे राज्य के ही अंतर्गत अपना कार्य प्रणाली चलाना पड़ेगा। तो यही रोम में भी था कि युद्ध में पराजित लोगों के क्षेत्र को विभिन्न प्रकार की संधि के तहत लाया जाता था, और कुछ मामलों में पुण्य जो है अधीनता भी शामिल हो जाती थी। यानी कई कई जगहों पर तो पुण्य जो है अधीन कर लेते थे उसको, और उसमें राज्य पर जो है अपना कब्जा स्थापित कर लेते थे। तो कहते हैं हर का अपना यहाँ पर सिस्टम था, रूल रेगुलेशन था। देखा जाए तो किसी भी क्षेत्र के परम औपचारिक विलय ने एक प्रशासनिक इकाई के आधुनिक अर्थ में एक प्रांत बनाया जो भौगोलिक रूप से परिभाषित था। यानी ये जो विलय था, ये औपचारिक विलय था जिसको राज्य में विलय करने की बात कही जा रही थी, उसको प्रांत बनाया गया कि वो एक प्रांत के रूप में जाना गया और भौगोलिक रूप से उसको परिभाषित किया गया। यानी जैसा उसका भौगोलिक स्थिति थी उसी अनुसार उसका जो है उपयोग भी किया गया। रिपब्लिकन प्रांतों को एक साल के कार्यकाल में उन वर्णित दूतावासों और जो है प्राइटरों द्वारा प्रशासित किया गया जिन्हें पिछले वर्ष पद संभाला था। यानी रिपब्लिकन एक समय पार्टी थी जो प्रांतों में एक साल के कार्यकाल में वर्णित दूतावासों और प्राइटरों द्वारा प्रशासित किया गया था, और इसे पिछले वर्ष जो है पद को संभाला भी था। प्रथम प्यूनिक युद्ध के दौरान रोम ने इटली से आगे विस्तार करना शुरू कर दिया। जब प्रथम प्यूनिक युद्ध हुआ था तो इटली ने अपना जो है काफ़ी विस्तार करना शुरू किया था, और कब्जा किए जाने वाले पहले स्थायी प्रांत जो था 241 ईसा पूर्व से लेके सिसी और 237 ईसा पूर्व में जो है साइडिनियम थे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि प्रथम प्यूनिक युद्ध के दौरान जो है रोम ने इटली से आगे विस्तार करना शुरू कर दिया और कब्जा किए गए जाने वाले पहले स्थान प्रांत जो 241 ईस्वी पूर्व में सिसिली और जो है 237 में साइडिनिया थी। तो काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। और सैन्य विस्तारवाद इस प्रशासनिक प्रांतों की संख्या दिन प्रतिदिन जो था बढ़ता जा रहा था। सैन्य विस्तारवाद इस प्रशासनिक प्रांतों की संख्या बढ़ रही थी जब तक कि पदों को भरने के लिए पर्याप्त योग्य व्यक्ति न रह गए। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर बात बताई गई है। प्रशासनिक ढांचा, प्रांतीय गवर्नरों की शर्तों को अक्सर कई वर्षों तक बढ़ाना पड़ता था। यानी जो शर्त गवर्नर के द्वारा लगाई जाती थी उसको अक्सर जो है कई सालों तक बढ़ाना पड़ता था,
और कभी कभी सीनेट ने निजी नागरिकों विशेष रूप से जो है पोम्पी द ग्रेट को भी साम्राज्य प्रदान किया था। तो ये भी बात यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण लगता है कि प्रांतीय गवर्नर की शर्तों के अक्सर कई वर्षों तक बढ़ाना पड़ता था और कभी कभी तो सीनेट ने निजी नागरिकों को विशेष रूप से पोम्पी द ग्रेट को भी साम्राज्य प्रदान करते थे। पोम्पी द ग्रेट को साम्राज्य देने का, जो कि एक निजी नागरिक थे, उनको भी जो है देने का संपत्ति अधिकार था, साम्राज्य प्रदान करने का अधिकार था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। अगर हम करें बात प्रोगेशन की, में वार्षिक निर्वाचित जो है मजिस्ट्रेटों के गणतंत्रीय संवैधानिक सिद्धांतों को कमजोर कर दिया। अब जर्नल सी बात है, जब निजी फैसला होने लग जाते हैं तो जो गवर्नर बातें होती है, जो संवैधानिक सिद्धांत होते हैं, वो धीरे धीरे कमजोर हो जाता है। तो यही यहाँ पर रोम में भी देखने को हमें मिला कि जो है प्रोगेशन में वार्षिक निर्वाचित मजिस्ट्रेटों के गणतंत्रीय संवैधानिक सिद्धांत कमजोर कर दिया और कुछ लोगों द्वारा अपने प्रांतीय आदर्शों के माध्यम से अनुपातहीन धन और सैन्य शक्ति का संचालन गणतंत्र से शाही निरंकुशता में संक्रमण का एक प्रमुख कारक बना। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात थी यहाँ पर कि कुछ लोगों द्वारा अपने प्रांतीय आदर्शों के माध्यम से जो है अनुपातहीन धन और सैन्य शक्ति का संचलन एक गणतंत्र से शाही निरंकुशता में संक्रमण का एक प्रमुख कारक बना। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ बात दर्शाई गई है जो है प्रशासनिक जो है गतिविधियों के अंतर्गत। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण भी यहाँ पर टॉपिक रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट अराइव हियर। व्हाट वाज द पॉलिसी ऑफ एजुकेशन इन द रोमन एम्पायर? यू नो दैट द एजुकेशन सिस्टम इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर द एनी एम्पायर बिकॉज देर इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर द लिटरेसी रेट हियर। एंड व्हाट वाज द पॉलिसी ऑफ एजुकेशन इन द रोमन एम्पायर? देर इज इंपॉर्टेंट एजुकेशन इन द रोमन एम्पायर कंट्रीब्यूटेड टू बी अ सोशल मोबिलिटी that characterized the earlier period of the imperial history and now as there are principate, you know that there is a principate here, and education was available only for the those who could be pay for it, you know that that's important, education was available only for those who could be pay for it since there was not a state supported system of a school with the public funding. This is the most important policy for this question for the Roman Empire. And the rate of literacy is varied greatly between different part of the empire. And literacy was the bestowed among the army officer and state managers and soldiers. This is important. The casual literacy exists and it is varied for the place to place. This is an important point. Casual literacy exist and it's a vary from place to place. And there was a ball in a pebbles is which is a carried advertisement and graffitis is which is the indicate a high level of casual literacy here. This is important. And higher rate of literacy is indicate among the military personnel than to the among the general population. And education women were not usually and there was expectations that is upper class girl. And would at least attend to primary school and probably in the same classes as a boys. Only as health is a few regardless of gender and want on to be receive secondary education only. More days number of slaves were educated and they play a key role in the promoting to education. And the culture of literacy is also a teachers, scribes, and the secretaries were too likely to be slaves. The education of the slaves was not to be encouraged, and slave children of the mind attend classes with the children of their master. And book stores were already well established in the Rome by the beginning of the imperial period. And the font also is the urban center of the rising sea. You know that that's important. The education of slaves is not to be discouraged. And slab children meant to attend to class with the children of their masters. And bookstores were to already well established in Roman by the beginning of the imperial period. It's important. And also there is a modern education as a play the key role in promoting education and the culture of literacy on this period of time. And teachers, the scribes and the secretaries as they very likely to be a slab.
बुक्स वेर एक्सपेंसिव बट बाय देर लेटर पीरियड पॉपुलर जर्नल्स ऑफ द लिटरेचर्स इंडिकेटेड रीडिंग फॉर द प्लेजर अमंग द नॉन एलिटिस्ट एंड द पेरेंट्स स्पॉन्सर लाइब्रेरीज दैट इज वेर टू सम एक्सटेंट पब्लिक एंड द वेल्दी इंडिविजुअल माइंड डोनेट अ लाइब्रेरी फॉर देर कम्युनिटी accumulate an impressive private collection to which in a house a scholar mind to be attached. And literacy is a thought to be have declined in the late antiquate during the transitions away from to the classical institution and practice that supported it. This is important. यहाँ जो हम बात कर रहे हैं तीन महाद्वीपों के फैला हुआ साम्राज्य चैप्टर के अंतर्गत कि तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर चैप्टर है, इसके अंतर्गत हमारा अगला क्वेश्चन जो आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है एग्जाम व्यू से। देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं क्वेश्चनों को इस हद तक समझाने की कोशिश करता हूँ जो ज़रूरी है आपके लिए। कहते हैं, मुझे पता है कि हमारे भारत देश में जो है कहीं भी देख लीजिए जो है बच्चों को क्वेश्चनों को हिंदी में बहुत आसानी से समझ में आता है, क्योंकि हम हिंदी देश के रहने वाले हैं, हम इंडियन हैं, तो जर्नल सी बात है। इसलिए जो है मैं सिर्फ इंग्लिशों को जो है रीड करता हूँ, हो सकती है इसमें कई मिस्टेक हो, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं कह सकते क्योंकि मैं कोई अंग्रेज नहीं हूँ, ठीक है, और मैं आपकी लैंग्वेज में इसको समझाने की कोशिश भी करता हूँ, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। कहते वही बात समझिए जो समझ के लिए सही रहे, अगर यहाँ पर मिस्टेक भी कुछ होता है तो आप उसको सही कर सकते हो, क्योंकि आपके समक्ष जो है अक्षर भी यहाँ पर विजुअल होती है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, ठीक है, एक ज़रूरी भी है। यहाँ पर सिर्फ मेरा मकसद यही है कि आप क्वेश्चन के वास्तविकता से परिचित हो जाओ, क्योंकि क्वेश्चन को से परिचित होना, क्वेश्चन को समझना, यही त्रिपाण स्टडी सेंटर का मेन मकसद होता है, और जो मकसद में मैं हमेशा कामयाब भी होता हूँ, क्योंकि मुझे पता है जो बच्चे वीडियो देखते हैं वो समझते भी हैं और इनके लिए ये बहुत आसान भी रहता है। और यहाँ पर जो क्वेश्चन आया रोमन साम्राज्य में शिक्षा की नीति, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि शिक्षा, हम शिक्षा की बात करते हैं तो शिक्षा का अर्थ होता है कि बच्चे जो है किसी शब्द को समझ सके, लिख सके, पढ़ सके। अब ज़रूरत नहीं है कि वो सभी लैंग्वेज में परफेक्ट हो, किसी एक भी लैंग्वेज में अगर आप परफेक्ट हो तो इसका मतलब आपको समझ है, ठीक है, तो ये ज़रूरी है। और शिक्षा जो है किसी भी समय काल के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि शिक्षा जो है इंसानों को मार्गदर्शन दिलाती है, एक नए रास्ते पर जाने के लिए अग्रसर करती है, और कई रास्ते शिक्षा के अंतर्गत खुलती है, और कोई भी व्यक्ति आपको इसके अंतर्गत शिक्षा के अंतर्गत मूर्ख नहीं बना सकता, क्योंकि आपने सारी शिक्षाएं ग्रहण कर चुके होती हैं। तो शिक्षा जो होता है किसी भी समय काल के लिए महत्वपूर्ण है, और आज मॉडर्नाइज दुनिया में 21वीं शताब्दी में इसका तो और भी महत्व बढ़ गया है, लेकिन देखा जाए तो हमें 21वीं शताब्दी में है लेकिन फिर भी हमारा एजुकेशन सिस्टम पिछड़ा हुआ है। कारण क्या है कि एजुकेशन जो है प्रॉपर तरीके से नहीं हो पा रहा है, और हम सारे व्यक्ति जो हैं आम गरीब बंदे हैं जो है सरकारी स्कूल पे ही आश्रित है। प्राइवेट स्कूल तो कहते हैं बहुत ही रेयर बच्चे जाते हैं गरीबों में से, ठीक है, और वो भी सरकार ने जो है अपने प्रपंड की जो है लाठी मार चुका है, ठीक है, अब जो है ऑनलाइन जो एक छोटे बच्चों का एडमिशन होने लगा है और भी 1 किलोमीटर के दायरे में, तो सरकार की तरफ से जो है आम गरीबों को सबसे बड़ा लाठी पड़ी है, और इनका सबसे बड़ा मकसद पूरा हुआ है कि आम गरीब बच्चों को जो है शिक्षा नहीं मिलना चाहिए। और जैसे रोमन साम्राज्य में भी था कि जो गरीब थे, आम थे, उनको पढ़ने का शिक्षा नहीं देते थे, बेशक लिए उनका इस्तेमाल भरपूर होता था, और वही आज की दुनिया में भी है, आज 21वीं शताब्दी में भी सरकार का यही नीति है। अब देखिए, समझदारी की तो बात ये आती है, अगर प्रशासन समझदार होता, समझता, तो सब प्रशासन को एक बात समझ में आनी चाहिए कि कोई भी बड़ा प्राइवेट स्कूल होता है तो कोई भी प्राइवेट स्कूल खोलता है तो वो शहरों में खोलता है, वहाँ खोलता है जहाँ पर जो है अमीर लोग रहते हैं। लेकिन अगर आप RTE के रिगार्डिंग अगर उस जगह स्कूल खोलते हो जहाँ पर अमीर लोग रहते हैं, अगर वहाँ पर आपने एक प्रावधान बना दिया कि 1 किलोमीटर के दायरे हमने बच्चों को सिलेक्शन करना है,
तो जर्नल से बात बताइए कि एक किलोमीटर दायरा तो गरीबों का दूर दूर तक नज़र नहीं आएगा, फिर किनका होगा एडमिशन? मिडिल क्लास के बच्चों को, जो थोड़ा हाईफाई होंगे उनको गरीब मान लोगे आप? आप सोचते होगे कि हम यहाँ इंक्वायरी करते हैं, हम तो भाई जांच परख करके हम जो है इनकम सर्टिफिकेट बनवाते हैं। अरे भाई सब जगह जाकर देख लीजिए, घोड़ा का धंधा ही हो रहा है। आप घर में बैठ जाते हो, आराम से हुक्म दे देते हो, इसका मतलब सब कुछ क्या सही है? आप गलत फहमी की दुनिया जी रहे हो। तो यहाँ पर रोमन साम्राज्य में भी कुछ ऐसे ही देखने को मिला कि यहाँ पर भी सरकार की दो नीति थी, जिसके कारण स्लैब जो थे, जो दास थे, उनकी बहुत ही दुर्दशा बेकार थी। लेकिन देखा जाए तो दासों का ही महत्वपूर्ण स्थान था। तो यही यहाँ पर क्वेश्चन आया है कि रोमन साम्राज्य में शिक्षा की नीति क्या थी। कहते रोमन साम्राज्य में शिक्षा में सामाजिक गतिशीलता में योगदान दिया, जो कि शाही इतिहास के आरंभिक काल के विशेषता भी जो है, इसे हम प्रिंसिपेंट के नाम से जाना जाता है, काफ़ी महत्वपूर्ण था। यानी शिक्षा ने इतिहास में काफ़ी महत्वपूर्ण अपना स्थान रखा। शिक्षा केवल उन लोगों के लिए उपलब्ध थी जो इसके लिए भुगतान कर सकते थे। जर्नल सी बात है, आज भी वही सिस्टम है। आज शिक्षा उनके लिए है जिनके पास जो है पैसे हैं, शिक्षा उनके लिए नहीं है जिनके पास पैसे नहीं हैं। क्योंकि सार्वजनिक वित्त पोषण वाले स्कूलों की कोई राज्य समर्थन प्रणाली नहीं थी। लेकिन आज उल्टा है, आज भारत सरकार के शिक्षा के ऊपर दबदबा है और समर्थन भी प्राप्त है। लेकिन सरकार इन बात को कभी भी एनालाइज नहीं करती है कि उसके स्कूल में पढ़ाई हो रहा है कि नहीं हो रहा है। क्योंकि आपको तो पता ही है कि कोई भी मंत्री जो होता है अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में नहीं दाखिल कराती हैं, क्योंकि उनको पता होता है कि सरकारी का मतलब होता है अनपढ़ता, बच्चे सिर्फ जाते हैं और बैठ के आते हैं और कुछ भी नहीं होता। अगर ऐसा नहीं होता तो बड़े लोग जो हैं प्राइवेट स्कूलों में बच्चों के एडमिशन क्यों करवाते हैं? ऑक्सफोर्ड क्यों भेजते हैं? रोमन जर्मनी फ्रांस इंग्लैंड क्यों भेजते हैं बच्चों को? क्या भारत से अच्छा उत्तम शिक्षा वहाँ पर है? संभवता ही नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा भारत में है, लेकिन भारत की शिक्षा को जो है बड़े बड़े लोग बिगाड़ रहे हैं अपने मकसद में, अपने जो है खिचड़ी पकाने के चक्कर में। शिक्षा केवल उन लोगों के लिए उपलब्ध थी जो उनके लिए भुगतान कर सकते थे और जिनको सार्वजनिक वित्तीय पोषण वाले चीज़ें थी। जनरल सी बात है, अमीर लोग ही इसमें सम्मिलित हो सकते हैं। साम्राज्य के विभिन्न हिस्सों के बीच साक्षरता की दर बहुत भिन्न थी। जनरल सी बात है, आज भी देखिए हर क्षेत्र में साक्षरता दर जो है बहुत ही भिन्न नजर आती है। सैन्य अधिकारी, संपत्ति प्रबंधक और सैनिकों के बीच साक्षरता व्यापक थी। यानी सैन्य अधिकारी के समक्ष, संपत्ति वाले प्रबंधकों के समक्ष और सैनिक के बीच साक्षरता जो थी काफ़ी फैली हुई थी। आकस्मिक साक्षरता विद्यमान थी और यह स्थान पर भिन्न भिन्न थी। जैसे आज भी आधुनिक युग में भी आपको शिक्षा विभिन्न विभिन्न स्थानों पर विभिन्न विभिन्न तरीकों से देखने को मिल जाता है। पोपाई में एक दीवार थी जिस पर विज्ञापन और भित्ति चित्र भी थे, जो उच्च स्तर की अनौपचारिक साक्षरता का इंगित करता है। यानी पोपाई एक जगह था जहां पर दीवार पर जो है विज्ञापन थी और भित्ति चित्र भी था, और यह अनौपचारिक साक्षरता की जो है बातों को यहां पर बता रहा था। सामान्य आबादी तुलना में सैन्य कर्मियों में साक्षरता की दर जो है संकेत मिलती है। यानी देखा जाए तो सामान्य आबादी के तुलना में सैन्य कर्मियों में साक्षरता की उच्च दर प्राप्त हमें हुई है, और शिक्षित महिलाएं असामान्य नहीं थी। शिक्षित महिलाओं की संख्या बहुत ही कम था, और जनरल सी बात है अमीरों में शिक्षा देने की प्रावधान थी, बाकी जो है स्लैब या गरीबों में देने की कोई प्रावधान नहीं थी। और ऐसी अपेक्षा थी कि उच्च वर्ग की लड़कियाँ कम से कम प्राथमिक विद्यालय में जाएगी। संभवतः लड़कों को सामान्य कक्षाओं में और लिंग की परवाह किए बिना केवल कुछ विशेष वर्ग के लोगों ने ही माध्यमिक शिक्षा प्राप्त की। तो जर्नल सी बात है, जो उस समय धार्मिक अंतर्गत होता था आज के समय पैसे के अंतर्गत होती है। आप सोचते होंगे कि सरकार ने तो बहुत चीज़ फ्री किया हुआ है भाई, बच्चों को प्रमोट करने के लिए जो है इन्होंने स्कॉलरशिप की प्रावधान किया है, इन्होंने लैपटॉप सरकार दे रही है। मैं तो कहता हूँ कि संसाधनों की इतनी भरपाई क्यों सरकार कर रही है? क्या सरकार के इसमें कुछ और मकसद है? अगर मान लीजिए सरकार किसी बच्चे को मोबाइल देता है, किसी को लैपटॉप देता है और उसमें बच्चे नेट लगाते हैं, तो आपको क्या विचारधारा लगता है कि वो पढ़ाई का सही इस्तेमाल कर रहे हैं? मेरे हिसाब से तो कहीं भी नहीं कर सकते। मोबाइल हो लैपटॉप हो तो कहते हैं सरकार जो है बच्चों को बिगाड़ने की कोशिश कर रही है। बिना लैपटॉप और मोबाइल के भी हमारे देश में बड़े बड़े साइंटिस्ट बने, लेकिन अब देखिए कुछ सालों में ना तो साइंटिस्ट कोई बन रहा है ना कुछ बन रहा है। क्यों? क्योंकि आजकल बहुत पूरी आधुनिकता है। क्या है फिर भी
कुछ भी नहीं है। हमारी क्या भारत में खोज है, क्या हमने खोजा है? अभी के समय तो मुझे लगता है कि कुछ भी खोज नहीं हुई है। जो भी हुआ था पुराने समय में हुआ था, जो बड़े बड़े लोग बिना कंप्यूटर लैपटॉप के जो है अपनी दिमागों के बुद्धि कसौटी पे जो है बहुत बहुत खोज किए। आप तो लगता है कि कुछ भी नहीं है, हम तो दूसरे देशों के सिर्फ नकल कर रहे हैं। अब देखिए भारत में जितने कंपनियां हैं, जितने आप जो है दिन प्रतिदिन सामान यूज़ कर रहे हो, कोई भी भारतीय नहीं है। सिर्फ उसमें लिखा होता मेड इन इंडिया, लेकिन कोई भी जो है भारतीय कंपनी नहीं है। ये बहुत अफसोस की बात है। सिर्फ मेड इन इंडिया लिख देने से कहते हैं भारत में जो है हर चीज़ विकसित नहीं हो सकता है। और ये सब क्यों होता है? शिक्षा की जो है गिरी हुई परसेंटेज के कारण। कहते हैं मामूली संख्या में दासों की शिक्षा किया जा रहा है। दासों को तो कहते हैं शिक्षा देने का प्रावधान नहीं था, एकदम मामूली थी। जैसे भारत में भी है, देखिए अभी हम 21वीं शताब्दी में आ गए हैं और यहाँ पर शिक्षा का स्तर बहुत ही कमज़ोर है। कोई कोई बच्चे तो इतने इंटेलिजेंट दिखाते हैं टीवी पे, और कभी कभी तो ऐसे बच्चे भी दिखाते हैं जो कहते हैं उनको आता ही नहीं, लेकिन ऐसा कभी देखने को मिला नहीं मुझे। टीवीओ में तो हमेशा इंटेलिजेंट बच्चे ही आते हैं, जो मूर्ख बच्चे आते हैं उनको कौन दिखाता है? और मंत्री जी जब किसी स्कूल में दर्शन करने बच्चों को जाते हैं तो वहाँ पर तो इंटेलिजेंट बच्चों को ही आगे किया जाता है कि भाई मंत्री जी आए हैं, उनके सामने अच्छा खासा कपड़ा पहने हुए बच्चों को ही भेजा जाए, लेकिन बाहर जो खड़े बच्चे हैं उनको कोई देखने भी नहीं जाता। ऐसी प्रावधान आपको अक्सर देखने को मिल ही जाता है, क्योंकि उस समय भी यही होता था कि मामूली संख्या में दासों को शिक्षित किया जाता था और उन्हें शिक्षा और सक्षरता की संस्कृतियों को बढ़ावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। शिक्षकों और जो है शास्त्रियों और सचिवों में गुलाम होने की संभावना थी, इसलिए उनको शिक्षा देने की प्रावधान उतना अधिक नहीं था। यानी दासों में शिक्षा जो थी नाम मात्र की थी और सिर्फ वो अपने कार्य के लिए ऐसा करते थे। दासों की शिक्षा को जो है हतोत्साहित नहीं किया जाता था, हमेशा उनको कमज़ोर करने की कोशिश की जाती थी। और दास बच्चे अपने स्वामी के बच्चे के साथ कक्षाओं में भाग ले सकते थे और शाही काल के शुरुआत तक रोम में पुस्तक भंडार पहले से ही अच्छी तरह से स्थापित थे और प्रांतों के शहरी केंद्र भी पाए जाते। देखिए कहते हैं रोम में भी कई जगहों पर देखने को मिला कि स्वामी के बच्चों के साथ कक्षा में भाग ले सकते थे, यानी दास बच्चे अपने स्वामी के बच्चों के साथ भाग ले सकते थे, पढ़ सकते थे। ये प्रावधान बनाई गई कई क्षेत्रों में। किताबें महंगी बेशक ली थी उस समय काफ़ी, जैसे आज के समय में है, लेकिन बाद के समय में साहित्य के लोकप्रिय विधाओं ने जो है गैर कुलीनों के बीच आनंद के लिए पढ़ने का संकेत दिया। सम्राट ने पुस्तकालयों को जो है प्रायोजित किया जो कि कुछ हद तक सार्वजनिक भी थे और हर धनी व्यक्ति किसी समुदाय के लिए पुस्तक दान कर सकता था या प्रभावशाली निजी जो है संग्रह जमा कर सकता था जिसे घर के विद्वान जुड़े हो सकते थे। यानी इस तरह के प्रावधान रोमन साम्राज्य में था जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण थी। ऐसा माना जाता है कि प्राचीन काल में इसका समर्थन करने वाले शास्त्रीय संस्थाओं और प्रथाओं से दूर जाने के दौरान जो है साक्षरता में गिरावट काफ़ी हद तक देखने को मिला। यानी देखा जाए तो रोमन साम्राज्य में शिक्षा का स्तर बढ़ा लेकिन कुछ हद तक गिरा भी नजर आया, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। मैं एक ही बात कहता हूँ, जब तक शिक्षा का स्तर ऊँचा नहीं होगा तब तक जो है हमारे देश में प्रगति नहीं होगी और हम लोगों के बहकावों में आ जाएंगे, लोगों के जो है बातों में आ जाएंगे और लालचों में हमेशा डूबते रहेंगे। और यही जो है हमारा नस जो है मंत्री लोग सब पकड़ रखे हैं कि लालच दो और सीट को जीत लो। लेकिन दोस्तों कहते हैं कोई भी हमारा रिप्रेजेंटेशन करता है तो उसका मतलब उसको समझदार होना चाहिए, दूरदर्शी होना चाहिए और जनता के लिए होना चाहिए, तभी जो है उस क्षेत्र का विकास हो सकता है। लेकिन हम ये सब बातें नहीं देखते हैं, नहीं सोचते हैं, सिर्फ हम ये देखते हैं कौन कितना का लालच दे रहा है, किसके लालच में कितना दम है। आज हर क्षेत्र में यही हुआ है। कहते हैं बहुत से छोटे मोटे इलेक्शन भी हुए हैं जो कॉलेज लेवल पे भी हुए हैं, वहाँ पर भी ऐसे ही देखने को मिला है कि जो पार्टियों के बच्चों ने जो है क्लब फ्री करवा दिया है उनमें जीत हासिल हो गई है, जिनमें नहीं करवाया गया उनकी हार हुई। तो क्या मतलब है? हमारे लगता है कि रग रग में जो है हमें लालच ही भरा पड़ा है कि जहाँ हमें लालच दिखती है हम उसी को ही जिता के रख देते हैं और उसके बाद कोसते रहते हैं। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। आप समझदार हो, पढ़े लिखे हो, आगे आप कहते हैं 11वीं क्लास कक्षा तक पहुँचना भी बहुत बड़ी बात होती है और कोई साधारण बच्चा पहुँच नहीं सकता। आप में कुछ ना कुछ गुण रहा होगा तभी आपने यहाँ तक जो है सफ़र तय की है, तो इसलिए समझदार बनो, अच्छा बनो। अगर नेक्स्ट क्वेश्चन अराइव इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट ईयर, हाउ वॉज द इंफ्रास्ट्रक्चर ड्यूरिंग टू रोमन एम्पायर? इज इम्पोर्टेंट क्वेश्चन ईयर, हाउ
was the infrastructure during the Roman Empire. You know that there is important. The infrastructure system is ancient Rome was a complex. The infrastructure system is ancient Rome was a complex. A system of 13 Rome aqueducts are provided to the inhabitant of the Rome with the water of the varying equality. And the base began to reserve for the potable supply. There is the most important infrastructure on this period of time here. Water was the use of public bath and the latrine. And inferior there are types of latrine in the system has been to found in many places, such as the house state, Roman fort, and the Herodians, as well in the Pompeii and Herculum. And as we are, that is a flash away based away with the stream of water. Romans used the sea sponges on their sticks and dipped in the vinegars after the defecations. This is important. The Roman had a complex system of sewers as covered by the stone. And they recycled the republics is a bath waste and water by using it as a part of the flow that a flashed their latrine. Tetracotta is a piping was used in the pumping that carry waste water from home. You know that is the most important system here on this period of time. The Roman were the first to be sealed pipes in the concrete to be resist their high water pressure and developing in the symphon and the as well. And beginning around the 5th century BC, cities officially is called analyzed and supervised to be sanitary system. And they were responsible for their efficiency of the drainage and sewage system. The cleansing and the paving of the streets, a prevention of the foul smell and general oversight of the breathless as taverns and bath and other water supplies. This is important. The Roman dervish was often left to collect the valley. Else, there is a vitamin to the building in the poor district of the city. The Roman rubbish was often left to be collected in a alleys between two buildings in the poor district of the city. It has sometimes become so thick that stepping stone were needed. And the Empire of Rome, especially the city itself, had a high demand for water. The average Roman consumed over 200 gallons of water per day. And wealthy household had a water supply to be their statement, unlike many poor who could not afford this. Even these people enjoy the luxury of Rome as public bath and fountain and public toilet equipment with the sink. This is important. The river Tiber was the city as a main water source before an aqueduct were constructed. As the population of the Rome increased, however, the Romans' taste for water became too much for the river to supply. That's important. There is a Romans' taste for water become too much for the river to supply. The paved roads were all constructed so they would be required minimal as amount of repair and provide a very smooth surface for traveling. It's important. हमारे समक्ष जो चैप्टर आया है तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य काफी महत्वपूर्ण चैप्टर है कि तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य इसके अंतर्गत हमारा अगला क्वेश्चन जो आया है काफी महत्वपूर्ण है कि रोमन साम्राज्य के दौरान बुनियादी ढांचा कैसा था यानी रोमन साम्राज्य के
दौरान बुनियादी ढांचा। बुनियादी का अर्थ दोस्तों ये होता है कि उस समय खान पान, पानी के सीवेज सिस्टम कैसी थी, किस प्रकार से उस समय व्यवस्था थी। जैसे हड़प्पा कल्चर में हमने देखा, मेसोपोटामिया में देखा, तो रोमन साम्राज्य में किस प्रकार की व्यवस्था को जो है प्रावधान किया गया था, किस प्रकार से समय सिस्टम थी। तो कई हद तक ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि ये जो है सामाजिक तौर पर इम्पोर्टेंट रहता है एग्जाम व्यू से। देखा जाए तो रोमन साम्राज्य के दौरान बुनियादी ढांचा की अगर हम बात करें तो ये साफ करता है कि प्राचीन रोम में बुनियादी ढांचा प्रणाली जटिल थी, यानी काफ़ी उलझी हुई थी, काफ़ी जटिल थी। कहते हैं 13 रोमन जल सेतुओं की एक प्रणाली थी जो रोमन निवासियों को अलग अलग गुणवत्ता का पानी उपलब्ध कराता था। देख लीजिए 13 रोमन जल सेतु का उस समय प्रावधान था जो अलग अलग गुणवत्ता का पानी उपलब्ध कराया जाता था, जो कि काफ़ी महत्व रखता है, जिसमें सबसे अच्छा पानी योग्य आपूर्ति के लिए आरक्षित था। यानी जो अच्छा आपूर्ति पानी करता था उसको उस समय आरक्षित करके रखा जाता था, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। कहते पानी का उपयोग सार्वजनिक जो है स्नानघरों और शौचालयों में भी किया जाता था। ठीक है, ये काफ़ी महत्व रखता है कि पानी का उपयोग सार्वजनिक स्नानघरों और शौचालय में किया जाता था, और कई स्थान पर निम्न प्रकार की शौचालय प्रणाली पाई गई। यानी जनरल सी बात है कि जो क्षेत्र विकसित थे वहाँ पर उच्च कोटि के जो है शौचालय प्रणाली पाई गई, और जहाँ पर जो है निम्न कोटि की प्रणाली थी वो पिछड़ी हुई क्षेत्र था। जैसे कि हाउस स्टेड पम्पोई में हेडियंस की दीवार पर एक रोमन किला, हरकुलेनियम और अन्य जगहों पर जो पानी के धारा के साथ अवशिष्ट को बहा देती थी। रोमन लोग शौच के बाद समुद्री स्पंज को छड़ी पर रख कर सिरके में डुबाते थे। तो देखिए इस समय का ये बुनियादी ढांचा था कि ये लोग जो होते थे हरकुलेनियम्स और अन्य जगहों पर जो पानी की धारा के साथ अवशिष्ट को बहा देते थे, और रोमन लोग शौच के बाद समुद्री स्पंज को छड़ी पर रख कर सिरके में डुबोते थे। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण उस समय प्रावधान किया गया था, सिस्टम था। रोमनों के पास पत्थरों से ढके सीवरों की एक जटिल प्रणाली थी। देखिए ये काफ़ी महत्वपूर्ण था कि रोमनों के पास पत्थरों से ढके सीवरों की एक जटिल प्रणाली थी। उन्होंने सार्वजनिक स्नान के अवशिष्ट जल को जो है शौचालय में प्रभावित होने वाले प्रवाह के हिस्से के रूप में उपयोग करके जो है पुण्य चक्रित कर किया। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रणाली थी कि पत्थरों से ढके सीवरों को एक जटिल प्रणाली थी। यानी उस समय पाइप की लाइन बनाई नहीं जाती थी, सिर्फ सीवर बनाई जाती थी, उस पर जो है पत्थरों से ये लोग ढक देते थे, जो काफ़ी जगहों पर देखने को मिला है। उन्हें सार्वजनिक स्नान के अवशिष्ट जल को शौचालय में प्रभावित होने के वाले प्रवाह के हिस्से के रूप में उपयोग करके पुण्य चक्रित भी किया करते थे। और टेराकोटा जो है पाइपिंग का उपयोग घरों में अवशिष्ट जल को जाने वाली पाइपलाइन में भी किया जाता था। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप सोचते होंगे कि उस समय पाइपलाइन कैसे होती थी, कैसे बनाया जाता था। तो सब बहुत ही आसान होता है, हम बम्बूस के बारे में तो जानते ही हैं। बम्बू जो होता है खोखला होता है अंदर से, उसके जो है हम खोखले को जो है चीर देते हैं बीचों बीच, और उसके जो रुकावट होती है उसको साफ कर देते हैं, और फिर उसको ज्वाइंट करके बना देते हैं। तो ये जो पाइप थी बहुत काफ़ी उपयोगी थी, और ये कई जगहों पर आज भी इस्तेमाल किया जाता है गाँव के क्षेत्रों में। ऐसे तो हम जानते हैं कि आज प्लास्टिक के पाइप बहुत भरमार है, लेकिन उस समय इसी तरह के प्रावधान करके जो है पाइपलाइन का उपयोग की जाती थी अवशिष्ट पदार्थों को बाहर भेजने के लिए। साइफर और अन्य जगहों पर पैदा होने वाले उच्च पानी के दबाव का विरोध करने के लिए रोमन ने सबसे पहले जो है पाइपों को कंक्रीट में सील कर दिया था। यानी उस समय कंक्रीट का भी बखूबी प्रयोग की जाती थी, पाइपों को कंक्रीट में सील कर दिया। जैसे आप लोग डैम को देखते हो, डैम बनाई जाती है आधुनिक युग में, तो कुछ हद तक वहाँ पर भी कुछ इसी तरह के प्रावधान किया गया था। लगभग 5वीं शताब्दी ईसा पूर्व की शुरुआत में शहर के अधिकारी जिन्हें एडाइलस कहा जाता था स्वच्छता प्रणाली की निगरानी करते थे। यानी उस समय स्वच्छता प्रणाली की निगरानी करने के लिए अधिकारी को भी नियुक्त किया गया था जिनको एडाइलस कहते थे। एडाइलस का काम होता था स्वच्छता प्रणाली का जो है जाँच परख करना। वे जल निकासी और सीवेज प्रणाली की दक्षता, सड़कों की सफाई और पक्कीकरण, दुर्ग की रोकथाम और वेश्यालशालाओं और शराबखानों, स्नानघरों और अन्य जल आपूर्ति की सामान्य निगरानी के लिए जिम्मेदार थे। यानी ये जो थे एडाइलस काफ़ी महत्वपूर्ण व्यक्ति थी जिनका सारा जो है उस समय कारोबार सौंपी जाती थी, चाहे वो वेश्यालय क्यों न हो, शराबखाने क्यों न हो, स्नानघर क्यों न हो, इवन की सफाई के भी
विशेष ध्यान इनके द्वारा ही दिया जाता था। रोमन कूड़े को अक्सर जो है शहर के करीब जिलों में इमारतों के बीच गलियों में इकट्ठा करने के लिए छोड़ दिया जाता था। यानी रोमन जो लोग होते थे कूड़े करकट को अक्सर शहर के गरीबी जिलों में इमारतों के बीच गलियों में इकट्ठा करने के लिए छोड़ देते थे। तो समझ गए ना कि उस समय गरीबों के साथ वही व्यवहार होता था जो आज के समय में भी हो रहा है। गरीब जहाँ रहते हैं वहाँ पर कूड़ा करकट का तो आपको पता ही कि ढेर रहता ही रहता है, जिसमें कोई दो राय नहीं है। तो रोमन में भी कुछ इसी प्रकार के जो है दृश्य देखने को मिला कि रोमन कूड़े को अक्सर शहर के गरीब जिलों में इमारतों के बीच गलियों में इकट्ठा करने के लिए छोड़ दिया जाता था, और ये कभी कभी इतना गाढ़ा हो जाता था कि सीढ़ियों की आवश्यकता पड़ती थी। जैसे आज के समय में देखे ही भी होंगे कि कूड़ों को जो है एक बहुत बड़ी पहाड़ बन जाती है, और ये कई क्षेत्रों में देखने को आम मिलता है। कहते हैं कूड़ा करकट का जो है अगर हम सही तरह से मेंटेनेंस करें तो ये हमारे लिए सरदर्द नहीं बनेगा, लेकिन हर एक समय काल में ये सरदर्द रहा है, और आधुनिक युग में तो और भी सरदर्द बढ़ गया है क्योंकि यहाँ पर प्लास्टिक का जो बेखूबी से उपयोग हो रहा है इसका प्रभाव हम देखने को मिलता है। कहते हैं इस सरकार को जो है एक्शन लेना चाहिए, कोशिश करना चाहिए कि प्लास्टिक जितना से जितना कम उपयोग हो देना चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक उपयोग ना हो तो ही अच्छा है, इसलिए कोई और वैकल्पिक स्रोत ढूंढना चाहिए। और आपको ये जान के हैरानी होगी कि हमारे देश में कई जगह पर प्लास्टिक बैन है, लेकिन फिर भी वहाँ पर जो है धड़ल्ले से प्लास्टिक का उपयोग हो रहा है। कारण क्या है? सरकार की जो है आलसीपन है और सरकार की मुनाफाखोरी है। सरकार ये लिफाफे जो बनाते हैं, जो ये प्लास्टिक की चीज़ें बनाते हैं, उनमें बैन इसलिए नहीं लगाते क्योंकि उनसे जो है इलेक्शन में उनको बहुत सारे पैसे मिलते हैं, इसलिए वो बैन नहीं करते। बेशक राज्य में बैन कर देते हैं और इस बैन करने में भी उनको बहुत फ़ायदा होता है। आप पूछिएगा कैसे? मान लीजिए कोई क्षेत्र में कोई चीज़ बैन है, अगर आम गरीबों के पास एक भी लिफाफा मिल गया तो उसकी तो ऐसे का तैसे कर देते हैं पुलिस वाले सब। क्यों? क्योंकि वो कहते हैं कि भाई ये तो बैन है, आप क्यों इस्तेमाल कर रहे हो। जैसे आपको पता ही होगा कि बिहार में जो है शराब बैन है, वहाँ पर आपको क्या लगता है कि वहाँ पर बड़े बड़े मंत्री जी सके पार्टी होता है और पार्टी में शराब न झलकता हो? ये तो मैं विश्वास नहीं कर सकता। कोई कहेगा गंगा में भी प्रवेश करके बात बोलेगा तो इसको तो मैं मानना संभव ही नहीं है, क्योंकि जर्नल सी बात है मंत्री जी की पार्टी हो या शराब और शबाब न हो, इसका तो कोई दो राय हो ही नहीं सकता। तो क्या बिहार में पार्टी नहीं होती है? होती है। फिर आम गरीब बंदों के पास एक शराब के बोतल भी मिल जाता है तो उसके पूरे खानदान को क्यों पुलिस वाले चक्के ले जाते हैं? क्या वहाँ पर कोई लो ऑर्डर नहीं है? मैं सबसे पहले कहता हूँ, देखिए एक जिंदगी में एक बात याद रखिएगा, जो घर के बड़े लोग करते हैं वही बच्चे लोग भी सीखते हैं, और हमारे लिए राजनीतिक नेता बड़े होते हैं, आदरणीय होते हैं और रिस्पेक्टेड होते हैं और एक सम्मानजनक पद पे होते हैं। अगर यही लोग इस तरह के बेवकूफ़ियाँ करते रहेंगे, गलतियाँ करते रहेंगे तो आम जनता क्या सीखेगी? मैंने तो कई जगह पढ़ा है कि जब राजा भोग विलास में पड़ जाता है, राजा जब विलासता वाली जिंदगी जीने लगता है तो उसकी प्रजा भी जो है विलासता पूर्वक जीवन जीने लग जाता है। और आपको पता है कि इसमें जो है तुलसीदास के समय काल में भी ऐसा ही हुआ था, तब जाकर तुलसीदास ने एक ऐसा करेक्टर रामचरितमानस की रचना की जो उनको जो लोगों के समक्ष आदर्श का जो है एक पताका स्थापित कर सके। तो ये हमेशा रही है, जब बड़े लोग ही ऐसी गलती करेंगे तो आम लोगों से तो हम गलती का उम्मीद ही नहीं कर सकते, आम लोग तो गलती के पुतला होता है। तो यही बात मैं कहता हूँ कि जब बड़े लोगों पर रूल रेगुलेशन लागू नहीं होता है तो आम गरीबों बंदों को ये डर किस बात को दिखाते हैं और क्यों ऐसा बर्ताव करते हैं? क्योंकि कहते हैं ना कि सब कुछ तो हमारा है, लाठी भी इनकी है, भैंस भी इनकी है, जो मर्जी चलाए कर सकते हैं, उनको तो सिर्फ आम गरीब बंदों को लूटना है, चाहे वो शराब की बात हो चाहे लिफाफे बैन की बात हो। कई गरीबों के विपरीत जो इसका खर्च वहन नहीं कर सकते थे, अमीर घरों की बस्तियों में पानी की आपूर्ति की जाती थी। ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात था। यहाँ तक इन लोगों में रोमन सार्वजनिक स्नान घर, फवारों और सिंह के सुजनजित सार्वजनिक शौचालय की विलासता का आनंद भी लिया करते थे। तो रोम में हर तरह की जो है बातों का यहाँ से अनुसरण करते थे, और रोम साम्राज्य में विशेषकर शहर में पानी की भारी मांग होती थी, और औसत रोमन प्रतिदिन जो है
200 गैलन से अधिक पानी का खपत करते थे। ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि 200 गैलन जो है पानी की खपत हमेशा करते थे, रोज प्रतिदिन औसत था 200 गैलन का। ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। और देखिए, अमीर लोगों के घरों में जो होता था फुहारे लगाए जाते थे, वो फुहारे का आनंद उठाते थे, हर तरह के विलासतापूर्वक जीवन जो है उस समय वो व्यतीत करते थे। किसी भी जल सेतु के निर्माण से पहले तिब्बर नदी शहर का मुख्य जल स्रोत था, यानी उस समय जो जल स्रोत था वो तिब्बर नदी था। यानी देखा जाए तो इस समय जल सेतु के निर्माण में पहले तिब्बर नदी शहर का प्रमुख जल स्रोत हुआ करता था। हालांकि जैसे जैसे रोम की जनसंख्या बढ़ती गई, रोमों की पानी की प्रति रुचि नदी की आपूर्ति के लिए बहुत अधिक हो गई। जैसे आज भी आप देखिएगा कि आज जनसंख्या भारत में बढ़ रहा है और पानी की आपूर्ति जो है संभव नहीं हो पा रहा है, तो इसका लिए भी प्रावधान करने की आवश्यकता है यहाँ पर कि पूर्ति के लिए बहुत ही अधिक जो प्रयत्नों की जरूरत है। सभी पक्की सड़कें इसलिए बनाई गई ताकि उन्हें कम से कम इमारत की आवश्यकता पड़े और यात्री के लिए बहुत चिकनी सतह मिल सके। इसलिए उस समय पक्की सड़कों का भी निर्माण बखूबी करवाई गई थी रोमन एम्पायर में। तो ये सब बातें काफ़ी महत्वपूर्ण थी, आधुनिकता थी, हर एक बात, हर एक पॉइंट काफ़ी महत्वपूर्ण लगता है एग्जाम व्यू से। और आपके समक्ष जो है 53 जनरल इतने सारे पॉइंट प्रस्तुत करता है, आपको जो है किसी भी पॉइंट पे जो अच्छे से एनालाइज करना है, समझना है। एग्जामिनर मुश्किल से 5 पॉइंट को ही जो है मेन समझता है और 5 मार्क्स में 5 पॉइंट काफ़ी होता है। तो आपको इतने सारे पॉइंट 53 जनरल इसलिए प्रस्तुत करता है कि आप इनमें से कोई भी अच्छे पॉइंट को अपनी कॉपी पर लिखिए और एग्जाम तक जो है तैयारी कीजिए और अच्छे अंक प्राप्त कीजिए। एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन अराइव हियर इज इम्पोर्टेंट हियर, What was the status of women in the Roman Empire? You know that this is the most important question here for the exam view. What was the status of women in the Roman Empire? You know that the women in the Roman Empire enjoyed a considerable legal right in the owning and the managing of property. The first point is important. Women in the Roman Empire enjoyed the considerable legal right. There is a managing property, and there were married off in the later 10s or earlier 20s. You know that is the most important here, and they were married off in the later 10s or the earlier 20s. This is most important as here, and the arranged marriage was the general norm, and women were often subject to the dominations by their husband. There are this time there is a marriage here arranged was generally norms, and woman there is the domination by there is a husband. You know that is important here, and that typically from a marriage was where to the wife did not be transferred to her husband authorities, but the return were fully right in her natal family. You understand what I say here? The typical form of marriage was where the wife did not transfer to her husband's authority. You know that the wife did not transfer her husband authority, but then here fully right in her natal family. Under law, a married couple was not one of financial entity, but two and the wife enjoyed the complete legal independence. The under law marriage couple was not one of financial entity, but two and the wife enjoyed the complete legal independence. And divorce was easy to get. The divorce was easy to get for her. This is the most important here. यहाँ पर तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य के अंतर्गत जो काफी महत्वपूर्ण चैप्टर है, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो आया है एग्जाम व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी चैप्टर होता है, कोई भी समय काल होता है, कोई भी पीरियड होता है, उसमें जो है हर एक बात काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, चाहे वो राजनीतिक हो, सामाजिक हो, आर्थिक हो, चाहे स्त्रियों की दशा हो, शिक्षा हो, उसका पतन हो। इससे अधिक क्वेश्चन कोई बना ही नहीं सकता और इससे अधिक कोई क्वेश्चन पूछ ही नहीं सकता। तो इसीलिए 53 स्टडी सेंटर ने आप लोगों के लिए वो सारे क्वेश्चन हर एक चैप्टर में लाता है जो महत्वपूर्ण है,
और तिरपान स्टडी सेंटर का विश्वास है कि एग्जामिनर जो है एग्जामिनर जितना मर्जी चाहे कर ले, इससे अधिक कोई क्वेश्चन वो घुमा फिरा सकता ही नहीं है। जितना मर्जी घुमा फिरा ले, जितना मर्जी अपनी पैतरा लगा ले, लेकिन आंसर इसका यही रहेगा। तो आपको क्वेश्चन भी समझना है और आंसर को भी समझना है। क्वेश्चन अगर नहीं समझिएगा तो आंसर का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि मैं जानता हूँ ये बात कि बच्चे जो हैं आंसर तो याद कर लेते हैं बट क्वेश्चन उनके दिमाग में नहीं रहता है, और इसके कारण क्या होता है, आता हुआ क्वेश्चन भी वो कर नहीं सकती है। इसलिए क्वेश्चन को, गहराइयों को, क्वेश्चन के जो है अथातों को समझिए और उसको जो है एनालाइज कीजिए। यही सबसे महत्वपूर्ण इंटेलिजेंट बच्चे की निशानी होता है, क्वेश्चनों को वो समझते हैं, आंसर तो उनको पता ही होता है। तो यहाँ पर हमारे समक्ष जो आया है रोमन साम्राज्य महिलाओं की स्थिति के बारे में, तो ये भी कहते हैं इस चैप्टर का महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि रोमन साम्राज्य में महिलाओं की संपत्ति के स्वामित्व और प्रबंधन में काफ़ी कानून अधिकार प्राप्त थे। यानी इस समय देखा जाए तो महिलाओं को संपत्ति के स्वामित्व और प्रबंधन में काफ़ी जो है अधिकार दी गई थी, यानी महिलाओं का पुण्य अधिकार था जो है इनके प्रबंधन और स्वामित्व में। उनकी शादी किशोर अवस्था के अंत या 20 के दशक शुरुआत में कर दी गई थी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण समय काल था, 20 के दशक यानी 20 साल के उम्र में, और कहते हैं 18 साल के बीच में, 20 18 के बीच में इनकी शादी होती, तो ठीक ठाक है, हम गलत नहीं कह सकते, ये मैरिज की अवस्था सही है। क्योंकि हमने कई जगह जो है बाल विवाह देखा है तो इसको हम बाल विवाह नहीं कह सकते हैं, क्योंकि ये किशोर अवस्था में चले जाते हैं और 20 के आसपास मैरिज करना यानी इनकी स्थिति को सही दर्शाता है। व्यवस्थित विवाह सामान्य आदर्श था, महिलाएं अक्सर अपने पतियों के प्रभुता के अधीन होती थी, जैसे आज के आधुनिक युग में भी आपको ये देखने को मिलता है कि यहाँ पर जो है पति जो है पत्नियों पर जो है प्रभाव डालती है। यानी विवाह के बाद जो है महिलाएं जो है अक्सर जो है पतियों की प्रभुता के अधीन ही रहती है, उसी के कार्य प्रणाली में जो है आगे बढ़ती है। विवाह का विशेष रूप वह था जहाँ पत्नी अपने पति के अधिकारों में स्थानांतरित नहीं होती थी। ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखता है रोमन साम्राज्य के अंतर्गत कि विवाह का विशेष रूप था जहाँ पत्नी अपने पति के अधिकारों में स्थानांतरित नहीं होती थी बल्कि अपने पैतृक परिवार में अपना पूरा अधिकार बरकरार रखती थी। समझ में आया पॉइंट क्या कहना चाहता है, इसमें साफ करता है। देखिए जैसे कि किसी लड़की का शादी हुआ किसी लड़के के साथ, तो वहाँ पर लड़की जो है लड़के के सारे संपत्ति का अधिकारी हो जाता है, उसकी पत्नी हो जाता था, सारा अधिकार उसके अंडर रहता है। यही बात होती है आज के आधुनिक युग में कि किसी लड़की की शादी होता है तो पति के जितने भी कुछ होता है सब पत्नी को भी प्राप्त हो जाता है, लेकिन इस समय ऐसा नहीं था। यहाँ पर पत्नी अपने पति के अधिकारों में स्थानांतरित नहीं होती थी, उसके संपत्ति धन दौलत में नहीं होती थी, औरत जो थी अपने पिता के परिवार के जो जितने भी धन संपत्ति थी उसमें अधिकार बरकरार था। यानी यहाँ पर पति के अधिकारों में बरकरार नहीं थे, अपने पिता के अधिकारों में बरकरार थे। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर पति के संपत्ति में पत्नी का कोई अधिकार नहीं होता था, उसके जो पत्नी थी उसके पिता यानी उसके पापा के जो संपत्ति थी यानी मायके में जो संपत्ति थी उस पर अधिकार था। तो ये बात काफ़ी क्लैरिटी करती है। कानून ने कहता है एक विवाह जोड़ा एक वित्तीय इकाई नहीं बल्कि दो वित्तीय संस्था थी और पत्नी को पुण्य कानूनी स्वतंत्रता प्राप्त था। तो इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि देखिए पति पत्नी कमाते हैं एक था, यानी पत्नी पे अधिकार पति का पूरा होता था पैसे का, और पति के पैसों पर पत्नी का पूरा अधिकार था। लेकिन ऐसा इस सिस्टम में नहीं देखने को मिला है। यहाँ पर पति अपने जो है पत्नी को दे सकता था पैसे, सब कुछ जो है दे सकता था, लेकिन ये नहीं था कि पत्नी से वो ज़बरदस्ती जो है पैसों का अपने छीन ले और ले ले। यानी यहाँ पर दो वित्तीय संस्थाएँ बनाई गई थी, यानी इसे बात करता है कि एक विवाहित जोड़ा एक वित्तीय इकाई नहीं थी, यानी दोनों का पैसा एक नहीं था। पत्नी अपनी मनमर्जी से स्वतंत्र थी कि कुछ भी कार्य वो कर सकती थी, कोई भी अपना पैसा का इस्तेमाल कर सकती थी, इसमें कोई तरह का बंधन नहीं दिखाई गई है। तो यही बात कहा गया कि एक विवाहित जोड़ा एक वित्तीय इकाई नहीं बल्कि दो वित्तीय संस्थाएँ थी और इसमें पत्नी को पुण्य कानून स्वतंत्रता प्राप्त थी। कहते हैं अगर अगली पॉइंट की बात करें तो ये काफ़ी और महत्वपूर्ण रह जाता है और बन जाता है कि इस समय तलाक लेना आसान था। तो ये इस समय के जो है काफ़ी महत्वपूर्ण बात की तरफ उजागर करता है कि तलाक लेना उस समय बहुत आसान था। दोस्तों ये बात काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है कि अगर औरतों को सारी सुविधाएँ दी जाए तो वो भी जो है समाज में अपना जो है लोहा मनवाने के लिए तैयार हो सकती है।
लेकिन हम जानते हैं कि समाज में महिलाओं को जो है वो दर्जा नहीं दिया जाता है जो उनको प्राप्त होना चाहिए। हर क्षेत्र में महिलाओं के साथ उत्पीड़न किया जाता है, महिलाओं को गलत नज़रियों से देखा जाता है, जो हमारे देश को जो है आए दिन खोखला करता ही चला जा रहा है। क्योंकि देखिए, कहते हैं जब तक स्त्री पुरुष एक समान नहीं होंगे, दोनों का सम्मान एक जैसा नहीं होगा, तब तक जो है भारत अपने आप को जो है कहते भारत नहीं कह सकता है। क्योंकि जनरल सी बात है, हम भारत इसलिए हैं, भारतवासी इसलिए हैं क्योंकि हम पत्थरों को भी पूजते हैं, हम स्त्रियों को भी सम्मान उतने ही करते हैं। और ये महत्वपूर्ण है, कहते स्त्रियों के बिना कोई भी यहाँ पर पुण्य वाले कार्य नहीं करना संभव माना जाता है, तो औरतों को हम उतने ही सम्मान दिए हैं। तो जनरल सी बात है, जो हम आज धार्मिक रूप में औरतों को सम्मान दे रहे हैं, उसी प्रकार हमें निजी जीवन में भी औरतों को इसी प्रकार का जो है सम्मान देने की आवश्यकता है। इज द नेक्स्ट क्वेश्चन या इम्पोर्टेंट, हाउ वाज द इकोनॉमिकल सिनेरियो ऑफ द रोमन एम्पायर? यू नो दैट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, हाउ वाज द इकोनॉमिकल सिनेरियो ऑफ द रोमन एम्पायर? द रोमन इकोनॉमिक वाज अंडर डेवलप्ड एंड अंडर अचीव्ड एज अ सब्सटेंस एग्रीकल्चर अर्बन सेंटर्स दैट आर कंज्यूम मोर देन देर आर प्रोड्यूस इन द टर्म ऑफ ट्रेड एंड इंडस्ट्री, लो स्टेटस आर्टिशियन एंड स्लोली डिवॉल्पिंग टेक्निक्स एंड द लक ऑफ इकोनॉमिकल रेडिएशनलिटी। यू नो दैट इंपोर्टेंट, there low status of artisans, slowly developing technology and the lack of economical rationality here, and some city where now for the particular industries are commercially activities, and the scale of building in a urban area indicate a significant construction industry, their area indicate a significant construction industry. Papyrus preserved a complex accounting method that suggests elements of the economical rationalism and the empire was highly monetized. This is important. Though there is a mean of communication and transport were limited in their antiquity, their transportation in the first and second centuries expanded greatly, and trade routes is a connected regional economics. This is important. The economical dynamism is open up one of the avenues of social mobility. And in the Roman Empire, social advancement was thus the not dependent solely on their birth. Patronage is a good luck or even extraordinary ability. There is extraordinary ability. Third, the aristocratic value permeated a traditional ethics of societies, a strong tendency to avoid the plutocracies in the indicating by their wealth requirement for the sensory rank. Therefore, there is a aristocratic value permeated to the traditional elites of society and a strong tendency to avoid the plutocracies in the indicated by their wealth requirement for the sensory rank. Prestige could be obtained in through the investing one as wealth in way that the advertised it is appreciated here. A grand country state or two townhouses a durable luxury item such as a jewelers as a silver wares public entertainment and Ferraris momentous and for their family member or co-workers and the religious dedication such as the altars. This is important. And girls as a corporations provided support for individual to be succeed through the networking and sharing sound business or practice and a willingness to be work. This is an important point here. यह चैप्टर जो है तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है। तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, हमारा अगला क्वेश्चन जो आया है काफ़ी महत्वपूर्ण है। रोमन साम्राज्य का आर्थिक परिदृश्य कैसा है? रोमन साम्राज्य का आर्थिक परिदृश्य कैसा है? ये काफ़ी महत्वपूर्ण है कि आर्थिक के बारे में भी हमारा समक्ष क्वेश्चन आया है, क्योंकि आर्थिक भी एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनता है
कोई भी समय काल के अंतर्गत। कहते रोमन अर्थव्यवस्था अविकसित और अविकसित थी। देखिए रोमन अर्थव्यवस्था अविकसित थी और विकसित भी थी, तो यहाँ पर दोनों बात को लेके चला गया है कि रोमन अर्थव्यवस्था अविकसित थी, यानी इतने काफ़ी अच्छा विकास अविकसित नहीं थी और नहीं अच्छा विकसित थी। जैसे निर्वाह कृषि शहरी केंद्र जो व्यापार और उद्योग के मामले में उत्पादन से अधिक उपयोग करते थे, यानी जितना उत्पादन नहीं होता था उससे कहीं अधिक उपभोग करती थी, इसलिए रोमन अर्थव्यवस्था जो थे अविकसित थी। और कम स्थिति वाले कारीगर धीरे धीरे विकसित हो रही थी और तकनीकी और आर्थिक जो है तत्संगता की कमी थी, यानी इस समय देखा जाए तो टेक्नोलॉजी इतनी अच्छी नहीं थी, तकनीकी विकास बहुत ही खस्ता हालत में था और आर्थिक तत्संगता भी बहुत कमी थी। यानी रोमन साम्राज्य की आर्थिक प्रतिष्ठा के बारे में बात करें तो बहुत ही कमज़ोर थी, बहुत ही जो है लाचार थी। कुछ शहर विशेष उद्योग या वाणिज्यिक गतिविधियों के लिए जाने जाते थे, कुछ जो है शहर उद्योग और वाणिज्यिक गतिविधियों के लिए बेशक ही जाने जाते थे, लेकिन उस तरह का विकास नहीं मिला जो हम दूसरे क्षेत्रों में देखें। शहरी क्षेत्रों में भवन निर्माण का पैमाना एक महत्वपूर्ण निर्माण उद्योग का संकेत देता है कि शहरी क्षेत्रों में भवन निर्माण तो हमें देखने को मिला है, जो इस बात की तरफ इशारा करता है कि यहाँ पर महत्वपूर्ण उद्योग जो है इस समय की जाती थी। पिपरी ने जटिल लेखांकन विधियों का संरक्षित भी किया जो आर्थिक तर्कवाद के तत्व का सुझाव देते हैं, और साम्राज्यवाद का अत्यधिक जो है मुद्रित कृत भी किया गया था। यानी पिपरी काफ़ी महत्वपूर्ण लेखन कला थी जो काफ़ी महत्वपूर्ण थी और यहाँ की सारी बातें उनको जो है पूरी तरह से जो है समझाते हैं। यद्यपि प्राचीन काल में संचार और परिवहन के साधन सीमित थे और पहली और दूसरी शताब्दी में परिवहन का बहुत विस्तार हुआ और व्यापार मार्ग क्षेत्रीय अर्थव्यवस्थाओं से जुड़े थे, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखता है कि इस समय संचार और परिवहन के साधन सीमित थे और पहली और दूसरी शताब्दी में परिवहन बहुत विस्तार हुआ और व्यापार मार्ग भी काफ़ी प्रस्त हुआ। आर्थिक गतिशीलता ने रोमन साम्राज्य में सामाजिक गतिशीलता का एक रास्ता खोल दिया और इस प्रकार सामाजिक उन्नति केवल जन्म संरक्षण सौभाग्य तथा असाधारण क्षमता पर नहीं निर्भर थी, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है कि आर्थिक गतिशीलता ने रोमन साम्राज्य में सामाजिक गतिशीलता का रास्ता खोला। अब जो यहाँ पर जन्म संरक्षण सौभाग्य या असाधारण क्षमता पर निर्भर नहीं थी, ये आगे अपने आप को विकसित कर सकती थी। यद्यपि कुलीन मूल्य में पारंपरिक अभिजात समाज में प्रवेश किया, यानी कुलीन मूल्य में ने जो है पारंपरिक अभिजात समाज में प्रवेश किया, लेकिन जनगणना रैंक के लिए धन की आवश्यकताओं की जो है धनिकरण तंत्र की और मजबूत प्रवृत्ति का संकेत भी मिला, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात यहाँ पर रखता है। इसके अंतर्गत प्रतिष्ठा को किसी के धन के उचित रूप से विज्ञापित तरीके से निवेश करके प्राप्त किया जा सकता था, यानी प्रतिष्ठा को धन का जो है निवेश करके जो है प्राप्त किया जा सकता था। कहते भाव्य देशी संपदा या शहर के घर, टिकाऊ विलासिता की वस्तु जैसे गहने और चांदी के बर्तन, सार्वजनिक मनोरंजन, परिवार सदस्य या सहकर्मियों के लिए अतिशिष्ट स्मारक और वैद्य जैसे धार्मिक समर्पण था। यानी देखा जाए तो इस समय काफ़ी महत्वपूर्ण थे कि भाव्य देशी संपदा शहर के घर, टिकाऊ विलासिता की वस्तु जैसे गहने, चांदी के बर्तन, सार्वजनिक मनोरंजन, परिवार, ये काफ़ी महत्वपूर्ण इस समय था। और गिल्ड और सिनेमाओं में नेटवर्किंग अच्छी व्यवसायिक प्रथाओं को साझा करने और काम करने की इच्छा के माध्यम से व्यक्तियों को सफल होने के लिए सहायता प्रदान की जाती थी, तो इस समय देखा जाए तो हर चीज़ जो है सिस्टमैटिक और सुचारू रूप से करने का प्रावधान था जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अराइव हियर, डिस्क्राइब द मेन फैक्टर विच वी आर रिस्पॉन्सिबल फॉर डिक्लाइन ऑफ द रोमन सिविलाइजेशन। दिस इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर द एग्जाम व्यू हियर, डिक्लाइन ऑफ द रोमन सिविलाइजेशन हियर। The factor responsible for the decline of Roman civilization is important. The first of all here, wars and luxury life. Wars and luxury life. Repeated wars and conquest felt and the broke their back of democracy and luxury and is full way of the living democratized their ruling classes here. You know that the war and luxury life, the decline of the Roman civilization. And the next, slave revolt. There is a slave revolt is the most important here, decline of the Roman civilization here. The number of slaves out of a number, there are free men.
एंड दे ग्रो अ रिबेलियंस एज कुड नॉट बी क्वेल्ड बाय द रूलिंग क्लास. द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्लैब रिवोल्ट हियर. द नंबर ऑफ स्लैब्स आउट ऑफ हिम नंबरेड देयर फ्री मैन एंड द ग्रे रिबेलियंस एंड कुड नॉट बी क्वेल्ड देयर रूलिंग क्लास. देयर इज अ इंपॉर्टेंट एंड वॉर एंड लग्जरी लाइफ द डिक्लेरेशन ऑफ हियर अ रोमन सिविलाइजेशन. देयर इज एन इंपॉर्टेंट पॉइंट हियर. द नेक्स्ट ईयर वीकनेस ऑफ एम्पायर. देयर इज इंपॉर्टेंट ईयर वीकनेस एम्पायर हियर. द रोमन एम्पायर्स बिगेन टू द incompetent and the B could not be face the invader. There's an important declaration. There's a point here. And spread of Christianity. There's the most important spread of the Christianity here. The Christian religious give us message for the love and equality. The Christian religious give a message for the love and equality. It's a beacon. The rule of the imperial sign is a create rebellious feeling among the slab. This is the most important declaration point here. The spirit of the Christianity here. The Christian is a religious give a message for the love and equality. And the next, the raiders as an invention. The invaders and raiders is shattered their Roman civilization. You know that this is the most important point here. For the exam view, there is a declaration of the Roman civilizations here. हम जो करने जा रहे हैं आज बहुत काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है. तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, ये काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है. हमारा अगला जो क्वेश्चन आया है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है कि रोमन सभ्यता का पतन के लिए उत्तरदायी मुख्य कारकों का वर्णन करें. यानी रोमन साम्राज्य के पतन के लिए कौन कौन से कारक मुख्य तौर पर जिम्मेवार थे. तो काफ़ी महत्वपूर्ण यह क्वेश्चन बनता है. देखिए, उत्तर रोमन साम्राज्य के पतन के लिए कौन कौन से जो है उत्तरदायी कारक थे. तो सबसे पहले हमारे समक्ष आता है युद्ध और विलासतापूर्ण जीवन. देखिए, काफ़ी महत्वपूर्ण पॉइंट था डिग्रेडेशन ऑफ जो रोमन सिविलाइजेशन. यानी बार बार युद्ध और विजय ने लोकतंत्र की कमर तोड़ दी और विलासतापूर्ण और आरामदायक जीवन शैली ने शासक वर्ग को हतोत्साहित कर दिया. यानी जर्नल सी बात है, जब भी ये बातें देखी जाएगी वो राज्य वो समय काल जो है विघटित हो जाएगी. क्योंकि ये चीज़ें जो होती है कोई भी सिविलाइजेशन के लिए जो है बहुत काफ़ी ख़तरनाक होता है. जैसे आज के समय में भी जो है रिप्रेजेंटर बड़े बड़े मंत्री लोग सब जो है विलासता और आरामदायक जीवन के शैलियों में जो है आम गरीबों को भूल जाती हैं और इस कारण जो है विनाश होना सुनिश्चित हो जाता है. उसके पश्चात गुलाम विद्रोह. कहते हैं गुलामों की संख्या स्वतंत्र लोगों के लिए अधिक थी. यानी देखा जाए तो गुलाम विद्रोह, गुलामों की संख्या स्वतंत्र लोगों के लिए अधिक थी और वो विरोधी हो गए और शासक वर्ग द्वारा उन्हें दबाया नहीं जा सका. जर्नल सी बात है दोस्तों, जब आप किसी और को गुलाम समझिएगा, जैसे आज के लोग जो हैं सिर्फ आम जनता का उपयोग करते हैं इलेक्शन में, तो जो गलत है. कहते हैं अगर ऐसे विश्वास रखिएगा तो ना तो आपकी पार्टी बचेगी ना तो आपका जो है शासन बचेगा. क्योंकि कहते हैं जब आम गरीब व्यक्ति समझदार हो जाते हैं तो अंग्रेज जैसे जो है देश से भागना पड़ता है. तो आप जो कुछ मंत्री हो जो कि लोगों के द्वारा ही चुने जाते हो तो आपका क्या हाल हो सकता है आप स्वयं ही नहीं जानते. इसलिए हमेशा यही बात त्रिपान स्टडी सेंटर कहता है कि जितना हो सके आप अच्छे कार्य में ही और लोगों के भलाई में ही अपना जीवन व्यतीत करें. और कहते हैं विलासतापूर्ण जीवन और आरामदायक जीवन शैली को ना अपनाएं. कहते हैं आराम करना अच्छी बात है, बट इतना नहीं है कि आम गरीबों के पैसों का जो है आप गलत उपयोग करें, गलत चीज़ों का जो है अनुसरण करें. क्योंकि इससे आम गरीबों को तकलीफ होती है और आपके लिए जो है गलत भावना यहाँ पर पैदा होती है. अगली बात करें सम्राटों की कमजोरियाँ, तो कहते हैं वही बात आ गई कि रोमन साम्राज्य अयोग्य एवं कमजोर होने के कारण जो है आक्रमणकारियों का सामना नहीं कर सकी. जर्नल सी बात है, जब सम्राट कमजोर होगा, अयोग्य होगा, विलासतापूर्ण जीवन व्यतीत करेगा तो वो सम्राट साम्राज्य के जो है नष्ट होना स्वाभाविक हो जाता है. और ऐसा ही हमें जो है रोमन साम्राज्य में भी देखने को मिला कि यहाँ का सम्राट जो था कमजोर था और बाहरी आक्रमण से जो है देश की रक्षा नहीं कर सका. उसके पश्चात था यहाँ पर देखा जाए तो ईसाई धर्म का प्रचार. ईसाई धर्म ने प्रेम और जो है असमानता का संदेश दिया. ईसाई धर्म का विचारधारा यहाँ पर काफ़ी महत्वपूर्ण था. इन्होंने जो है ईसाई धर्म ने प्रेम समानता का संदेश दिया और इसे सम्राटों के शासन को कमज़ोर कर दिया क्योंकि इनसे दासों में विद्रोह भावना पैदा कर दी. यानी देखा जाए तो अगर
यहाँ पर अगर हम डिक्लेरेशन की बात करें तो ईसाई धर्म का प्रचार भी काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है, क्योंकि इसमें दासों में विद्रोह की भावना पैदा की और उनको बता दिया कि भाई हम जो है प्रेम पूर्वक जीवन व्यतीत करने वाले हैं, हम जो है गुलाम नहीं रहने वाले हैं। तो ईसाई धर्म का प्रचार भी काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर साबित हुआ। छापे और आक्रमण, कहते हैं आक्रमणकारी और हमलावरों ने रोमन साम्राज्य को तहस नहस कर दिया। तो कहते हैं देखिए, कोई भी अगर एम्पायर का अगर विनाश हुआ है तो कहीं ना कहीं जो है साम्राज्य को यानी जो राजा का जो है कमज़ोर होना ही है, और बाहरी आक्रमण तो इसमें मेन रहती ही रहती है। तो ये सारी का भी बात महत्वपूर्ण है। कहते हैं एक ही बात महत्वपूर्ण होता है कि कोई भी अगर बड़े पद पर जाता है तो उसको जो है कहते हैं एक नम्रता पूर्वक जो है अपना जीवन व्यतीत करना चाहिए, और आम गरीबों को भी ध्यान रखने की आवश्यकता है और ज़रूरी है, तभी जो जाके जो है इसका विकास हो सकता है और कोई भी साम्राज्य जो है आगे स्टेबलेट हो सकता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था हर एक समय काल के लिए और ज़रूरी भी था। इसमें हमने सारी पॉइंट की तरफ जो इशारा किया, युद्ध और विलासतापूर्ण जीवन, गुलाम विद्रोह, सम्राटों के कमज़ोर होना, ईसाई धर्म का प्रचार और छापे और आक्रमण, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण यहाँ पर रखता है। कहते हैं रोमन एम्पायर इतनी मजबूत थी, इतनी स्टेबलेट था, लेकिन फिर भी इसका जो है विघटन हो गया। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण जो है बात की तरफ इशारा करता है, और जो आज के राजनीतिक नेता हैं इन सब चीज़ों से शिक्षा लेना चाहिए। किसी का जो है बने रहना वहाँ की जनता पर निर्भर करता है, और जनता के लिए ही शासन बनती है, जनता के द्वारा ही बनाई जाती है। तो जनता के लिए ही कार्य करना चाहिए हर एक व्यक्ति को, नहीं तो जनरल सी बात उसका पतन हो जाना स्वाभाविक होता है, और आज के आधुनिक युग में ये हमें देखने को साफ मिलता है। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर भी ख़त्म हो जाता है, जो क्वेश्चन आंसर की जो लड़ी थी वो ख़त्म हो जाता है। हमने इतने ही क्वेश्चन करने थे, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण था एग्जाम व्यू से। अगर आप इन क्वेश्चनों को अच्छे समझ लेते हो, अच्छे से तैयारी करते हो, हर पॉइंट को नोट करके अपने कॉपी में याद करते हो या देखते हो, तो ये आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा और एग्ज़ाम में आप अच्छे से अंक प्राप्त कर पाओगे। ये तिरपान सेंटर का विश्वास है। अगर आप भी तिरपान सेंटर का विश्वास बनाए रखना चाहते हो, अगर आगे और भी वीडियो देखना चाहते हो, तो जनरल सी बात है आपके अंदर जो शेयर करने की भावना है वो ख़त्म नहीं होना चाहिए। जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए, क्योंकि आप शेयर करते हो तभी दूसरे बच्चे तक ये वीडियो पहुँच सकता है। मेरी जहाँ तक पहुँच है मैंने पहुँचाने की कोशिश करता ही सदैव रहता हूँ, ठीक है। इसे सोचिए नहीं, चैनल को जो है जितना हो सके शेयर कीजिए, दूसरे बच्चे तक पहुंचाइए, वीडियो को पहुंचाइए। ये आपका काम है, मेरा काम है आपके लिए जो है फायदेमंद तिरपान स्टूडेंट सेंटर को बनाना, ठीक है। अगर पहली बार मेरे चैनल पर आओ, पहली बार वीडियो देख रहे हो, तो जनरल सी बात है जिनको सब्सक्राइब करके अपने बारे में सेव कर लीजिए, क्योंकि इसमें बहुत कुछ है। यहाँ पर 8th से लेकर 8th तक के बच्चों के लिए बहुत कुछ है, और आपके लिए तो है ही है बहुत कुछ। सिर्फ समय के इंतज़ार कीजिए, आपको सब कुछ यहाँ पर प्राप्त होगा। सिर्फ आपका जो है विचार हमेशा तिरपान सेंटर के साथ मिलना चाहिए, रहना चाहिए। तो सोचना नहीं दोस्तों, चलो सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव करने के विचार रखना है।